Assalamu alaikum, dear students. Dear students, today I am here the purpose that I am going to interact your CTS phase 3rd, paper number 4th, in which the syllabus was solids and gravitation, right? Dear students, I am going to solve each and every numerical. And I will prefer a simple and the short way to solve the numerical. So my suggestion to you people would be, just note down all the numericals which I am going to interact, I am going to show. Right, so step by step. So without wasting time, let's start. So you all know that we are going to interact gravitation plus mechanical property of solids, right? It is CTS phase 3rd and it's paper number 4, test number 4. Chaliye beta, start karte hain hum apne pehle question se. It says, near the earth's surface, time period of satellite is 1.4 hours. Near the surface of earth, that means अगर हम उसकी हाइट देखें, that will be radius of earth के बराबर होगा, right? Find its time period if it is at a distance of 4 hours from the center of earth. यानी ये हाइट सीधे हमें देख कर, ठीक है? आपको पता होना चाहिए Kepler's law हमें समझाता है, just change the color, right? So that would be white. Kepler's law से हम easily solve करते हैं बेटा, planetary motion, satellites जो problems है बेटा. आसानी से it says t square is directly proportional to r cube. इससे आप ये आराम से कर पाओगे. The near the earth surface, the time period of satellite is 1.4 hours. तो बेटा पहले जो time period है, that's 1.4 hours का square, और उस time जो उसकी radius आएगी बेटा, that's near the surface, radius of earth square. आपको क्या बताना है, find its time period. तो बाद में हमें time period बताना है, let it be t dash square. यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी मैंने जो है इक्वलिटी में कन्वर्ट होगा, डिवाइड कर रहा हूँ. बाद में जो इसकी बेटा हाइट है, या आप कह सकते हो जो रेडियस बनेगी, दैट वुड बी फ्रॉम द सेंटर ऑफ अर्थ, इट इज 4 आर. तो ये बनेगा बेटा 4 आर ई होल स्क्वायर. इट वुड बी 4 स्क्वायर आर ई स्क्वायर कैंसिल. 4 4 16 हुआ, 1/16. तो बेटा नया जो टाइम पीरियड है वो उधर जाएगा, 16 टाइम्स ऑफ दिस. सो आई कैन से हियर दैट न्यू टाइम पीरियड t dash square in the different orbit would be equal to 16 multiplied by 1.4. It's r cube. So I mentioned here square, sorry. So it's r cube. Maine beta square liya hua hai. So it is t square divided by r cube. It is pehle aayega beta r e cube divided by baad mein jo hai, that's 4 r e ka whole cube. R cube cancel, it would be 4 cube, sorry, 1/4 cube. बेटा ये नहीं आएगा, ठीक, 1/4 cube. सो नया टाइम पीरियड t dash उधर ले लीजिए, बट t dash square is equal to 4 cube, it would be 1.4 का स्क्वायर. तो मैंने कुछ ज्यादा किया नहीं, t dash square 4 cube, मैंने गलती से स्क्वायर लिख दिया था. सो स्क्वायर इधर लाइए बेटा, ये बनेगा 4 3/2, और 1.4 उसका स्क्वायर है, स्क्वायर रूट से कट जाएगा, तो ये बन जाएगा 1.414. आप रूट 2 इसके बदले लिख सकते हो बेटा. और यहाँ आया 4 का स्क्वायर रूट आएगा 2, 2 का क्यूब आएगा 8, 8 रूट 2 मस्ट बी द आंसर. तो बेटा आंसर इज टी डैश, जब आप सॉल्व करेंगे तो आंसर ये आपको मिल जाएगा, टी डैश ये मिलना चाहिए आपको, 8 रूट 2 आवर्स. सो ऑप्शन नंबर 3 इज करेक्ट, राइट, ऑप्शन नंबर 3 is correct. Chaliye beta, next question pe. A satellite is orbiting earth at a distance r. Variation of its kinetic energy, potential energy and total energy is shown in figure. Of the three curves shown in figure, identify the type of mechanical energy they represent. Aapko beta batani hai kinetic energy, potential energy aur jo total energy hai, kaun sa graph kis energy ko represent karta hai. याद रखें बेटा, काइनेटिक एनर्जी इज नेवर नेगेटिव, काइनेटिक एनर्जी इज नेवर नेगेटिव. दैट मींस कर्व नंबर 1 रिप्रेजेंट डेफिनेटली करेगा बेटा काइनेटिक एनर्जी को. अब बच्चे बेटा दो कर्व्स, दो में से एक करेगा टोटल और एक करेगा बेटा पोटेंशियल, क्योंकि ग्रेविटेशन जो फोर्स है उसमें जो पोटेंशियल एनर्जी है वो तो नेगेटिव होती है बेटा. तो याद रखें, अब इन दो में कौन सी क्या रिप्रेजेंट करेगा, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस ले लीजिए और देख सकते हैं बेटा, थर्ड वाला ज्यादा कम वैल्यू है और 2 वाला ज्यादा वैल्यू है, क्योंकि ये नेगेटिव के विद रेस्पेक्ट में 2 का वैल्यू ज्यादा आ रहा है.
यानी कम नेगेटिव मतलब ज्यादा, ज्यादा कौन होगा बेटा, टोटल एनर्जी या पोटेंशियल एनर्जी? टोटल एनर्जी। तो कर्व नंबर टू विल रिप्रेजेंट द टोटल एनर्जी एंड थ्री विल रिप्रेजेंट द पोटेंशियल एनर्जी। सो द बेस्ट ऑप्शन टू मी इज वन रिप्रेजेंट्स काइनेटिक, टू टोटल एंड थ्री पोटेंशियल। ऑप्शन नंबर टू इज, थ्री इज करेक्ट, ऑप्शन नंबर थ्री। याद रखें कि काइनेटिक एनर्जी जो है बेटा ग्रेविटेशनल फील्ड में कभी भी नेगेटिव नहीं होती, और इन एनी केस काइनेटिक एनर्जी इज नेवर नेगेटिव, इट्स अ गोल्डन रूल, काइनेटिक एनर्जी नेवर नेगेटिव। बट ग्रेविटेशनल फोर्स के मामले में आपको पता पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे नेगेटिव होती है, टोटल एनर्जी बेटा नेगेटिव होती है, बट काइनेटिक एनर्जी इज ऑलवेज पॉजिटिव। सो दैट्स वाई इस तरीके का ग्रह बनेगा। ब्लैक होल इज एन ऑब्जेक्ट हुज ग्रेविटेशनल फोर्स इज सो स्ट्रांग दैट इवन लाइट कैन नॉट एस्केप फ्रॉम इट। To what approximate radius would Earth, mass of Earth देकर है बेटा, have to be compressed to be a black hole? ये कहता है बेटा black hole, पहले ये समझा रहा है वो चीज़ है जिससे light भी escape नहीं होती है। फिर कहता है बताइए ये जो Earth है इसको कितना compress होना पड़ेगा, यानी Earth की क्या radius होनी चाहिए ताकि ये turn हो जाए एक black hole में। बेटा answer इसी question के अंदर है। ये कह रहा है even light cannot escape, so that means Earth पे जो एस्केप वेलोसिटी है वो फिर सी बननी चाहिए, इवन लाइट कैन नॉट एस्केप। तो एस्केप वेलोसिटी जो हम अभी जानते हैं 11.2 है, लेकिन ये कहता है इवन लाइट भी एस्केप नहीं करनी चाहिए। तो बेटा हमें पता है इवन लाइट कैन नॉट एस्केप मतलब एस्केप वेलोसिटी कम से कम सी हो जाना चाहिए, तब जाकर जो है ऐसा होगा। जनरल एक्सप्रेशन ऑफ दिस एस्केप वेलोसिटी इज ट्वाइस ऑफ जी एम ई डिवाइडेड बाई आर रेडियस ऑफ अर्थ, लेकिन ये तब की रेडियस होगी जब ये एस्केप वेलोसिटी सी के बराबर बनेगी। तो अगर लाइट भी एस्केप नहीं करी बेटा, तो एस्केप वेलोसिटी फ्रॉम द अर्थ हो जानी चाहिए सी के बराबर। स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स तो मुझे मिल जाएगा 2GME डिवाइडेड बाय RE इज इक्वल टू सी स्क्वायर। तो बेटा अब मुझे क्या चाहिए, अब मुझे चाहिए रेडियस उस टाइम की, तो सी स्क्वायर को नीचे लाइए, तो यहां पर मिल जाएगा मुझे बेटा RE इज इक्वल, तो RE मुझे मिल जाएगा बेटा 2GME डिवाइडेड बाय C स्क्वायर। यहां पे आप देख सकते हैं 2 G का वैल्यू आपको पता है 6.6 इंटू 10 पावर माइनस 11 मास ऑफ अर्थ देकर है बेटा वेलोसिटी ऑफ लाइट स्क्वायर। सो दैट मींस ये सब कुछ आप सॉल्व कर सकते हो। सॉल्व करने के बाद आपको जो आंसर मिलेगा इट वुड बी अराउंड 8.9 इंटू 10 रेज पावर माइनस 3, ये आपका आंसर आएगा। बट यहां पे देखिए ये हमें नहीं बोल रहा है कि व्हाट इज द एग्जैक्ट आंसर, ये हमें बोल रहा है कि आप बताइए पावर ऑफ 10 क्या आ सकता है। तो पावर ऑफ 10 टेन पर माइनस 3 कहीं नहीं है बेटा, तो क्या मैं इसको 0.89 न लिख सकूं? 0.89 इंटू 10 रेज पावर माइनस 2 बन जाएगा तब। सो दैट मीन्स ऑप्शन नंबर 3 इज 100% करेक्ट। तो ये एक जबरदस्त न्यूमेरिकल मानी जाती है। इन व्हाट सेंस, बच्चे को समझ नहीं आ रहा क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, तो बेटा इस क्वेश्चन में ही उसका आंसर है। ब्लैक होल इज एन ऑब्जेक्ट हुज ग्रेविटेशनल फील्ड इज सो स्ट्रॉन्ग दैट इवन लाइट कैन नॉट एस्केप फ्रॉम इट। आप सोचिए बेटा लाइट की वेलोसिटी होती है 3 × 10⁸, अगर वो भी नहीं जा रही है, सो दैट मींस अगर लाइट भी एस्केप नहीं करी तो एस्केप वेलोसिटी कम से कम उतना तो आप मान के चलिए कि सी के बराबर हो रही है। एस्केप वेलोसिटी का एक्सप्रेशन ये सी के बराबर कर दीजिए और आपका आंसर मिलेगा बेटा ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10⁻²। एक्चुअल आंसर वुड बी 8.9 × 10⁻³ जब आप सॉल्व करेंगे 2GME/C². चलिए बेटा बहुत ही आसान पेपर है, बहुत ही फंडामेंटल क्वेश्चंस रखे हैं, आप देखेंगे बेटा कितने आसानी से ये सॉल्व हो जाते हैं। द टाइम पीरियड ऑफ ए जियोस्टेशनरी सैटेलाइट इज 24 आवर्स विच इज एट अ हाइट ऑफ 6 times RE रेडियस ऑफ द अर्थ फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ, फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ ये डिस्टेंस देकर। अगर आप केपलर्स लॉ यूज करते हैं बेटा T² इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल R³, वो R हो जाएगी बेटा सेंटर से। तो मुझे बताइए अगर टाइम पीरियड 24, आई विल यूज द कैपिटल था T² डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू R³, तो बताइए बेटा पहले टाइम पीरियड कितना है 24 आवर्स, इसका स्क्वायर कर दीजिए, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू R, सेंटर से ऑफ अर्थ से डिस्टेंस 6 RE है बेटा फ्रॉम द सरफेस, RE ऐड करिए 7 times RE³। फिर कह रहा है द टाइम पीरियड ऑफ अनदर सैटेलाइट, एक और सैटेलाइट है हुज हाइट इज 2.5 RE फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ, ये तो सरफेस ऑफ अर्थ से उसकी ऐड दे करो, तो सेंटर से RE ऐड करिए 3.5 RE बनेगा। उसका टाइम पीरियड मुझे बताना है, लेट इट बी T² डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, उसकी बन जाएगी 3.5 RE³। तो यहां पे मैं कैपलर्स लॉ अप्लाई कर रहा हूं बेटा, T² डायरेक्टली प्रोपोर्शनल R³। इन दो इक्वेशंस को सिंपली डिवाइड मार दीजिए बेटा, ठीक है। इसको अगर मैं
आर ई आर ई कैंसिल हो जाएगा, 7 डिवाइडेड बाई 3.5। सो बेटा 3.5 × 2 तो 7 हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पे हमारा बच जाएगा 2। तो मैं लिख सकता हूँ इसको 24/t का होल स्क्वायर वुड बी इक्वल टू, यहाँ पे 2 बन जाए, 2 रह जाएगा का होल क्यूब, 2 का होल क्यूब, 2 जा 4 2 जा 8 हो जाएगा। मुझे टी चाहिए बेटा, तो स्क्वायरिंग यहाँ पे वैसे आप एक काम कर सकते हैं, जस्ट देखिए जब आपने यहाँ पे होल क्यूब लेकर जो है ये कर दिया, सॉल्व कर दिया, आर ई कैंसिल हो गया, 3.5 × 2 जो कि 7 हो जाता है, तो 2³ आया। मुझे टी चाहिए बेटा, तो आप टी कैसे मैं निकालूंगा, ये इधर लाइए तो ये बन जाएगा 2 रेज पावर 3/2, 2 रेज पावर 3/2, और यहाँ मिल जाएगा मुझे 24 डिवाइडेड बाई टी, टी को ऊपर लाइए 2 3/2 नीचे जाएगा बेटा। तो ये इस तरीके से हमारा जो आंसर आएगा बेटा कुछ इस तरीके से, यहाँ पे मैं एड स्लाइड शायद कर सकता हूँ, या अगर नहीं तो यहीं पे सॉल्व कर देते हैं, टी इज इक्वल टू 24 डिवाइडेड बाई 2 रेज पावर 3/2, 2 रेज पावर 3 8 हो गया बेटा, 8 का स्क्वायर रूट 2√2 हो जाएगा बेटा, तो 24/2√2, यहाँ पे कैंसिलेशन करिए, 12 डिवाइडेड बाई √2 आपका आंसर आ रहा है। लेकिन देख सकते हैं कि 12 डिवाइडेड बाई √2 कोई नहीं है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने शायद इस ऑप्शन को टिक दिया हो, क्योंकि इट इज नॉट 12 डिवाइडेड बाई √2, इट इज 12 × √2, जबकि आंसर इज 12 डिवाइडेड बाई √2। बेटा इस 12 को अगर हम रूट के अंदर लाएंगे, रूट के अंदर, तो 12 स्क्वायर बनेगा, वो बनेगा 144 144 डिवाइडेड बाई 2, स्क्वायर रूट जब हम सॉल्व करेंगे दैट विल गिव मी 6√2, दैट विल गिव मी 6√2। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज करेक्ट, नॉट एट ऑल ऑप्शन नंबर टू, आंसर इज एक्चुअली 12 डिवाइडेड बाई √2, लेकिन अगर आप 6√2 को सॉल्व करेंगे बेटा आंसर वुड बी सेम, इट वुड बी 12 बाई √2, क्योंकि आपको यहाँ पे ये करना है, इसमें एक सॉल्विंग स्टेप है कि 12 को रूट के अंदर लाइए बेटा, इट वुड बी 144, 144 डिवाइड बाई 2 का रूट जब आप सॉल्व करेंगे इट गिव 6√2। तो बेटा कभी भी ये ऑप्शन जो इसका आंसर नहीं रहेगा, इट इज नॉट एन एरर, इट्स नॉट अ मिस्टेक, प्रिंटिंग एरर, इट्स नॉट 12, यहाँ पे जो लिखा हुआ है 12 डिवाइड बाई √2, इट इज 12 × √2, क्योंकि पता है कि आप यहाँ पे गलती कर जाएंगे, इसलिए ये ऑप्शन रखा गया था। सो बट ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज करेक्ट। सैटेलाइट इज मूविंग राउंड द अर्थ इन अ सर्क्यूलर ऑर्बिट, द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर गिवन, इट्स मूविंग विद कॉन्स्टेंट वेलोसिटी। ये बेटा गड़बड़ है, अगर यहाँ पे स्पीड होता तो हम सोचते, क्योंकि ऑर्बिटल वेलोसिटी जो एक सैटेलाइट की होती है, ऑर्बिटल स्पीड, सॉरी स्पीड जो होती है रूट ऑफ जी एम बाई आर, तो सैटेलाइट मोर ओवर सर्क्यूलर ऑर्बिट में जाता है, आर कॉन्स्टेंट, जी एम कॉन्स्टेंट, तो ऑर्बिटल स्पीड कॉन्स्टेंट रहती है, वेलोसिटी नहीं, वेलोसिटी हर जगह अपनी डायरेक्शन बदलेगा, उसकी वजह से वेलोसिटी चेंज हो रही है, स्पीड मैग्नीट्यूड तो उसको कॉन्स्टेंट है बट डायरेक्शन चेंज हो रही है, यहाँ पे वेलोसिटी यानी कि स्पीड, पहला ऑप्शन गलत है बेटा। इट हैज नो एक्सेलरेशन, गलत, एक्सेलरेशन होती है जब कोई चीज सर्कल में चल रहा है, आर्क डिस्क्राइब करता है, तो बेटा उस टाइम एक एक्सेलरेशन होती है सेंट्रीपीटल, कोई और हो ना हो सेंट्रीपीटल इज देयर, इट सेज नो एक्सेलरेशन, नहीं बेटा सेंट्रीपीटल होगी। इट्स एंगुलर मोमेंटम विद रेस्पेक्ट टू द सेंटर, विद रेस्पेक्ट टू सेंटर ऑफ अर्थ रिमेन्स कंजर्व्ड, यस 100% करेक्ट, 100% करेक्ट, इट इज डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर मस्ट बी इक्वल टू √2 टाइम्स अर्थ्स रेडियस, नो इट्स नॉट नेसेसरी, आप सैटेलाइट को किसी भी हाइट पे जो छोड़ सकते हैं और फिर वो वहां पे एक सर्कुलर ऑर्बिट में चलेगा, हाइट पे छोड़ने से ये होता है, हमारा फायदा उसमें ये है बेटा, आपको ऑर्बिटल वेलोसिटी उसको देनी होती है, जितना आप ऊपर जाओगे तो ऑर्बिटल वेलोसिटी फिर जो हमें देनी पड़ती है वो बहुत कम, अगर आप चाहते हो कि अर्थ के सरफेस के नजदीक ही, मतलब बिल्कुल नजदीक हम इसको छोड़े और ये अर्थ के अराउंड ऑर्बिट करे, ऐसा मुमकिन है, लेकिन उसके लिए किडनी बेचनी पड़ेगी बेटा, उतना एफर्ट करना, उतनी वेलोसिटी लाना कि जिससे वो नियर द सरफेस ऑफ अर्थ चले, वो बहुत ह्यूज वेलोसिटी होती है, दैट्स व्हाई वो तो हम नहीं कर सकते, इसलिए हम पहले एक हाइट पे चढ़ते हैं रॉकेट की मदद से, फिर वहां से ऑर्बिटल वेलोसिटी देते हैं, जितना आप ऊपर जाओगे ऑर्बिटल वेलोसिटी जो आपको देनी पड़ती है वो कम हो जाती है बेटा, दिस द रीजन कि आप एक पर्टिकुलर हाइट पे जाकर ऑर्बिटल वेलोसिटी देते हो। अब इसने कहा कि इट इज डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर मस्ट बी इक्वल, नो बेटा आप किसी भी हाइट पे जाकर इसको लॉन्च कर सकते हो, 4 इज रॉन्ग, सो थर्ड इज ओनली थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट, नॉट एट ऑल एनी अदर। चलिए बेटा, द क्वालिटी ऑफ द मटीरियल विच अपोजेज द चेंज, विच अपोजेज द चेंज इन शेप वॉल्यूम और लेंथ इज कॉल्ड। मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं, आप इलास्टिसिटी को समझते हैं शायद ऐसी चीज है कि हम किसी चीज को खींचे और वो जो है स्ट्रेच हो जाए, असल में इलास्टिसिटी उल्टा है,
इलास्टिसिटी वो चीज है, वो प्रॉपर्टी है जो अपोज करती है एक बॉडी जो अपनी शेप है उसको खोने से, मतलब उसको बचाती है। एक बॉडी की एक शेप है, इलास्टिसिटी इज द प्रॉपर्टी कि वो रिटेन करना चाहता है अपनी शेप, अपनी लेंथ, अपने डायमेंशंस। दैट्स व्हाई स्टील इज मोर इलास्टिक देन रबर, क्योंकि स्टील अपनी आइडेंटिटी ज्यादा मेंटेन कर पाता है एक्सटर्नल फोर्स या जब उस पर पड़ते हैं, इन कंपेरिजन रबर, रबर जल्दी डिफॉर्म होता है। इलास्टिसिटी अलग एक चीज है, इलास्टिसिटी अपोजिशन। तो बेटा इसका आंसर डायरेक्टली विदाउट एनी डाउट क्यूरियोसिटी और क्योस, इट इज इलास्टिसिटी। द आंसर इज इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी मीन्स अपोजिस, एक बॉडी अपोज करती है कि अपने डायमेंशन को चेंज ना होने दे, दैट्स इलास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी इसका उल्टा है बेटा। प्लास्टिसिटी क्या हुआ, एक चीज इतनी आसानी से हम उसको मोल्ड कर सकते हैं, शेप्स में ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, उसको प्लास्टिसिटी कहते हैं। इलास्टिसिटी बिल्कुल उसका उल्टा है बेटा। चलिए नेक्स्ट, the Young's modulus of a material of wire is 6 intertens per 12 this and there is no transverse strain in it, then its modulus of rigidity is, ye formula based question hai, jis bache ko ye identity pata ho ki Young's modulus, modulus of rigidity aur strain ke sath kaise related hai, to wo isko kar sakta hai. Aap bhi note down karke rakhein, Young's modulus is twice modulus of rigidity multiplied by 1 plus strain, 1 plus strain. हमारा बेटा रिलेशन आता है यंग्स मॉड्यूलस और मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी के बीच में। यहां पे इसने कहा कि देयर इज नो स्ट्रेन, तो सिग्मा तो बेटा जीरो है, तो बेटा ट्वाइस ऑफ नीटा, वाई इज इक्वल टू 2 नीटा, इस केस में आंसर आएगा। मुझे नीट ढूंढना है, वाई अपॉन 2, यंग्स मॉड्यूलस को डिवाइड 2 करिए, नीटा मिलेगा। यंग्स मॉड्यूलस कितना है, 6 इंटू 10 पर 12, आंसर वुड बी 6 डिवाइडेड बाई 2, 3 इंटू 10 पर 12, विच इज ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो बेटा आपका आंसर हो गया यहां पर। Assertion reason का एक question है, beautiful सा, it says an artificial satellite is moving in a circular orbit of the earth, if the gravitational pull suddenly disappears then it moves with the same speed tangentially to the original orbit, yes it's correct। देखिए बेटा सैटेलाइट घूम रहा है सर्कल में, वजह ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट कर रहा है सेंट्रीपिटल, अगर ग्रेविटेशनल फोर्स सीज हो जाए, जीरो हो जाए, तो सेंट्रीपिटल फोर्स इसको मिलेगा नहीं, तो ये गोल गोल नहीं घूमेगा, इसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होगी, तो उस टाइम ये टेंजेंशियली चला जाएगा विद द सेम वेलोसिटी, विद द सेम यू कैन से स्पीड रादर, राइट। सो चलिए बेटा, तो ये असर्शन तो बिल्कुल करेक्ट है, रीजन देखते हैं क्या होता है। तो रीजन क्या है बेटा, रीजन यही है कि ग्रेविटेशनल फोर्स जब सीज होगा सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं मिलेगा, लेकिन रीजन देखिए यहां क्या है, द ऑर्बिटल स्पीड ऑफ ए सैटेलाइट डिक्रीजेस विद इंक्रीज इन द रेडियस ऑफ द ऑर्बिट, जो अभी मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था कि जितनी हाइट से आप छोड़ोगे ऑर्बिटल वेलोसिटी उतनी कम होगी, तो ये भी सही है, रीजन भी करेक्ट है, असर्शन भी, लेकिन रीजन जस्टिफाई नहीं कर रहा है असर्शन को, बोथ आर करेक्ट बट रीजन इज नॉट जस्टिफाइंग द असर्शन। सो देखते हैं कौन सा आंसर रहेगा, आई थिंक ऑप्शन नंबर 2, बोथ ए एंड आर आर ट्रू बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ assertion। तो बेटा मैंने आपको समझा दिया क्यों, ठीक है, और ये आपको पता होना चाहिए ऑर्बिटल वेलोसिटी कम होगी जितना हाइट पे आप सैटेलाइट छोड़ेंगे। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मैंने कहा ना बहुत ही बेसिक और फंडामेंटल पेपर डाला था मैंने, जो नीट का टेस्ट है बेटा उस हिसाब से मैंने आपको पेपर जो है पूछा था। चलिए, व्हेन अ ब्लॉक ऑफ मास एम इज सस्पेंडेड बाय अ लॉन्ग वायर ऑफ लेंथ एल, देखिए बेटा ये क्या था, एक लॉन्ग वायर है, इसके साथ हमने एक ब्लॉक अटैच किया ऑफ मास m, राइट, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, इसकी लेंथ है बेटा l। अच्छा, द लेंथ ऑफ वायर बिकम्स l प्लस l, अब जो नई लेंथ ऑफ वायर है बेटा वो हो जाती है l प्लस l इस मास के आ जाने से। आप ये भी कह सकते हैं जब मास नहीं था तब लेंथ थी l, मास अटैच हुआ l प्लस l हो गई, तो क्या कह रहा है, द इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड इन द एक्सटेंडेड वायर इज, आपको इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी चाहिए। देखिए बेटा बहुत सारे एक्सप्रेशन है इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के, उनमें से मशहूर है वन ऑफ ऑफ स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन इंटू वॉल्यूम ऑफ द वायर, बट वो अभी मेरे काम की नहीं है, मैं इसको एक उसी के एक जो है एक्सटेंशन से सॉल्व कर सकता हूं। यू मस्ट रिमेंबर, यू मस्ट नो डाउन दिस, इट्स ऑल्सो इक्वल टू 1/2 ऑफ लोड इंटू एक्सटेंशन। आज के बाद ये भी याद रखिए कि इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी वन ऑफ ऑफ लोड इनटू एक्सटेंशन। देखिए बेटा जब जो ऑफलाइन क्लास जो है जो आपकी होती है उसमें तो हम ये डिटेल में डिस्कस करते हैं, बल्कि इससे बहुत ज्यादा, बट अभी यहाँ पे आप याद रखें डायरेक्ट, जो स्टूडेंट्स हमारे रेगुलर क्लास के हिस्सा नहीं है वो याद रखें दैट इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी इज वन ऑफ ऑफ लोड इनटू एक्सटेंशन।
आपने लोड लगाया एम, लेकिन एम अभी लोड नहीं बना, वो मास है, एम जी इज द लोड। तो मैं कहूंगा इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी वन हाफ ऑफ लोड इज एम जी। एक्सटेंशन एल इसकी ओरिजिनल लेंथ थी, एल प्लस एल इसकी टोटल लेंथ होगी, एक्सटेंशन एल प्लस एल नहीं है, स्मॉल एल है। सो आंसर इज एम जी स्मॉल एल बाई टू, आंसर इज एम जी स्मॉल एल बाई टू, ऑप्शन नंबर फोर। स्मॉल एल इज द एक्सटेंशन, नॉट द कैपिटल एल, नॉट द कैपिटल एल, बट स्मॉल एल इज द एक्सटेंशन, एम जी एल बाई टू। सो दैट इज द आंसर। ब्रिजेस आर डिक्लेयर्ड अनसेफ आफ्टर अ लॉन्ग टाइम ऑफ देयर यूज ड्यू टू इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट, इलास्टिक फटीग, प्लास्टिसिटी। बेटा इसमें पहला और दूसरा बिल्कुल करेक्ट है, दैट इज ब्रिजेस जब बनते हैं, जो टनल्स बनती है बेटा, उनको डिक्लेयर किया जाता है एक पर्टिकुलर टाइम के बाद कि इनको रहने दीजिए, इनको रीयूज मत करिए। उसकी वजह ये दोनों है बेटा, इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट एंड इलास्टिक फटीग। मैं इनको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, आप नोट डाउन करेंगे अपनी कॉपी पे। व्हाट इज इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट? एक बॉडी को आपने खींचा, ठीक है, और उसको छोड़ दिया। आपको बताया बेटा विद इन इलास्टिक लिमिट बॉडी की टेंडेंसी होती है वापस आने की, कंप्लीटली अपनी शेप रिगेन करने की, अप टू इलास्टिक लिमिट। तो बॉडी कंप्लीटली अपनी शेप रिगेन करती है, ठीक है। जो बेटा एक टाइम का डिले होता है कि मतलब से फॉर एग्जाम्पल आपने उसको एक्सटर्नल स्ट्रेस अप्लाई किया, उसमें एक स्ट्रेन आया, अपनी शेप में वापस आने में जो टाइम का एक डिले होगा, गैप लगेगा, एक टाइम लगेगा वापस अपनी शेप को गेन करने में, उसको हम बोलते हैं बेटा इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। सो इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट इज नथिंग, इट इज द डिले, इज द डिले टेकन बाय द बॉडी टू रिगेन इट्स शेप कंप्लीटली। जो वक्त, जो टाइम का डिले है अपनी वापस अपनी शेप को रिगेन करने का, उसको बोलते हैं बेटा इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। इलास्टिक फटीग क्या होता है बेटा? लॉस ऑफ इलास्टिक प्रॉपर्टीज, इलास्टिक प्रॉपर्टीज लॉस होने, कब? जब बार बार डिफॉर्मिंग फोर्सेस एक बॉडी पे अप्लाई की जाती है। सो बेटा लॉस इन द इलास्टिक प्रॉपर्टीज व्हेन डिफॉर्मिंग फोर्सेस आर यू नो एक्ट multiple number of times, again and again, when deforming forces act again and again, the elastic properties are lost, the elastic properties decrease. So this decrease in the elastic properties when deforming force acts number of times again and again, that's known as elastic fatigue. Aur bridges mein dono aate hain beta, दिन भर गाड़ियां चलती रहती हैं, दिन भर डिफॉर्मिंग फोर्सेस आते हैं, दिन भर ब्रिज अपनी शेप को रिगेन करता है, लेकिन विद पैसेज ऑफ टाइम वो अपनी इस प्रॉपर्टी को खो देगा। आप समझ रहे हैं, अपनी शेप को मेंटेन करने की प्रॉपर्टी वो खो देगा, मतलब इलास्टिक फटीग उसमें आ जाएगा, इलास्टिक फटीग आएगा, इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। तो डिफॉर्म हुआ, वापस आने में टाइम लगता था, वो टाइम विद पैसेज ऑफ बढ़ेगा वापस आने का, और एक टाइम ऐसा होगा कि बेटा ब्रिज जो है ढह जाएगा। सो दैट्स इट। सो ये दो डेफिनेशन प्लास्टिसिटी समझा चुका हूँ, एक जो प्रॉपर्टी है कि आप आसानी से एक चीज की शेप बदल सकते हैं, बिल्कुल उल्टा इलास्टिसिटी का, दैट्स प्लास्टिसिटी, बट दिस नॉट द आंसर। प्लास्टिसिटी हम रिलेट नहीं करेंगे ब्रिजेस के अनसेफ होने के लिए। चलिए, स्टील वायर इज फिक्स्ड एट वन एंड ओके ऑफ द रूफ, इट्स नॉट रूट, इट्स रूफ, राइट। एट अदर एंड ऑफ द वायर 1 kg मास इज हैंगड सो दैट द एनर्जी स्टोर्ड इन द वायर इज ई। देखिए बेटा क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिए। एक वायर है, ठीक है, रूप से आपने इसको लगा दिए, आप क्या करें इसके साथ 1 kg का मास जोड़ रहे हैं, 1 kg का मास जोड़ रहे हैं, और कह रहा है कि इसमें एनर्जी जो स्टोर हुई, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, वो ई स्टोर हुई। द एनर्जी स्टोर्ड इन द सेम वायर इफ वी हैंग, कहता है अगर हम इसी वायर में 2 kg का मास जोड़ दें तो बताइए कितनी एनर्जी स्टोर होगी इन स्टेड ऑफ 1 kg, अगर 2 kg जोड़ दे कितनी एनर्जी स्टोर हो। देखो बेटा कर क्या रहे हो आप लोड चेंज करो, मतलब आप स्ट्रेस बदल रहे हो, तो क्यों ना हम रिलेशन लिखें इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी की इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेस। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमारे पास है स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन इंटू वॉल्यूम, वन हाफ ऑफ स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन इंटू वॉल्यूम। मुझे स्ट्रेस में चाहिए क्योंकि मुझे पता है मैं स्ट्रेस को यहां पर सीधे सीधे डबल कर रहा हूं। तो बेटा स्ट्रेस बाय स्ट्रेन इज यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी, स्ट्रेस बाय स्ट्रेन, स्ट्रेन को रिमूव करना है, स्ट्रेस बाय वाई, तो स्ट्रेस स्क्वायर डिवाइडेड बाय वाई इनटू आएगा बेटा वॉल्यूम, इनटू वॉल्यूम। वॉल्यूम आपको बताया वायर का कांस्टेंट रहेगा, लेंथ बढ़ेगी, एरिया कम होगा, वॉल्यूम कांस्टेंट, इसको कुछ करिए मत, वन हाफ को कुछ करिए मत, यंग्स मॉड्यूलस चेंज होगा नहीं, इट डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ द मटीरियल, वायर तो वही है, वाई तो सेम है बेटा। तो यहां पे स्ट्रेस को क्या हो रहा है, 1 kg मतलब 10 newtons,
2 kg मतलब 20 newtons, स्ट्रेस डबल हुआ बेटा, तो दैट मीन्स इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी भी डबल हो जाएगी. सो दैट मीन्स अब मुझे एक चीज बताइए बेटा, सॉरी नॉट इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, स्ट्रेस डबल हुआ, स्ट्रेस इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी को क्या होगा, द प्रोपोर्शनलिटी स्क्वायर टाइम, स्ट्रेस डबल हुआ, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी ऊपर स्क्वायर है बेटा, सो बेटा स्ट्रेस डबल हुआ, 2 to the 4 टाइम्स ऑफ दैट, सो दैट मीन्स आंसर इज 4e. पहले e स्टोर थी, स्ट्रेस अब डबल हुआ 2 times, लेकिन ऊपर स्क्वायर है बेटा, डायरेक्ट स्ट्रेस स्क्वायर, सो 4 times ऑफ e अब स्टोर होगी, दैट्स इट. चलिए बेटा, 3 identical balls ऑफ रबर एल्यूमिनियम स्टील आर ड्रॉप्ड फ्रॉम द सेम हाइट ऑन अ हॉरिजॉन्टल रिजिड सरफेस. इफ वी रबर, वी एल्यूमिनियम, वी स्टील आर देयर स्पीड्स जस्ट आफ्टर द कोल्यूजन, देन देखिए बेटा, 3 balls डिफरेंट मटेरियल्स के आपने ड्रॉप किए सर्टन हाइट से ग्राउंड पे. अब हो क्या रहा है कि वहां से ये वापस उठेंगे विद वेलोसिटीज, देख कर रहे हैं किस किस मटीरियल की सबसे ज्यादा वेलोसिटी जिससे एक चीज उठेगी. देखिए बेटा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इलास्टिसिटी के, क्यों, स्टील इन सब में सबसे ज्यादा इलास्टिक है, मतलब वो शेप को खराब होने नहीं देगा. रबर सबसे कम इलास्टिक है, उसकी शेप डिफॉर्म होगी. तो देखिए, जब आप किसी हाइट से गिराएंगे तो सब में पोटेंशियल एनर्जी सेम थी, लेकिन जो ज्यादा डिफॉर्म हुआ उसमें एनर्जी लॉस हुआ, एनर्जी डिफॉर्म होने में, तो वापस उठेगा तो उतनी एनर्जी से नहीं उठेगा क्योंकि शेप डिफॉर्म करने में एनर्जी चली गई. स्टील में शेप खराब हुई ही नहीं, ऑलमोस्ट जीरो, क्योंकि इलास्टिक है, सबसे ज्यादा इलास्टिक है, अपनी शेप मेंटेन करता है. सो कहेंगे ये कि सबसे ज्यादा स्पीड से स्टील उठेगा, सबसे कम स्पीड से रबर उठेगा, एल्यूमिनियम बीच में आएगा, सबसे ज्यादा स्पीड स्टील की, उसके बाद एल्यूमिनियम, उसके बाद रबर. तो बेटा ऑप्शन नंबर 3, सबसे ज्यादा स्पीड से स्टील उठेगा क्योंकि डिफॉर्म हुआ नहीं, एनर्जी का कोई लॉस नहीं, एल्यूमिनियम थोड़ा सा डिफॉर्म, रबर बहुत ज्यादा डिफॉर्म, तो ज्यादा एनर्जी लॉस हो गया बेटा डिफॉर्मेशन में, फिर उठने में जो एनर्जी होगी वो कम बची होगी. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, द ब्रेकिंग स्ट्रेंथ ऑफ द आयरन वायर ऑफ रेडियस आर एंड लेंथ एल इज 2 into, आयरन वायर है बेटा, ब्रेकिंग स्ट्रेस इतना देकर, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ ऑफ अनदर आयरन वायर, सो दैट मीन्स यहां पे मटेरियल चेंज नहीं हो रहा है, ऑफ रेडियस आर, लेंथ एल, इवन डायमेंशन भी सेम है, एट द सेम टेम्परेचर विल बी ब्रेकिंग स्ट्रेंथ, नेचर ऑफ मटीरियल पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ मटीरियल, दोनों टाइम आप देखिए सेम आयरन वायर वॉज यूज, दैट मीन्स जो ब्रेकिंग स्ट्रेस पहले था वही अब भी रहेगा, क्योंकि पहले भी आयरन वायर है, अब भी आयरन वायर है, इट डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ द मटीरियल, सो दैट मीन्स माई आंसर वुड बी सेम, 2 into 10 is 6, बहुत फंडामेंटल क्वेश्चन है, अगर मटीरियल चेंज होता डेफिनेटली ये चेंज होता. द मरीना ट्रेंच is located in Pacific Ocean and at one place it is nearly it's 11 kilometers beneath the surface of water. The water pressure at the bottom of the trench is about 1.1 into 10 per 8 pascals. A steel ball of initial volume 0.32 cubic meter is dropped into the ocean and falls to the bottom of the trench. What is the change in the volume of the ball when it reaches the bottom? Bahut aasan question hai, steel ball hai, ठीक है, तो मरीना ट्रंच एक जगह है ओशन में जो बहुत डीप है, कहता है स्टील बॉल को हमने 11 किलोमीटर शायद नीचे लिया, यस 11 किलोमीटर नीचे, आपको क्या निकाला, इसमें क्या होगा बेटा, वॉल्यूम इसका कम हो जाएगा, क्यों, प्रेशर लगेगा तो वॉल्यूम कम हो जाएगा. कहता है मुझे क्या निकालना, व्हाट इज द चेंज इन द वॉल्यूम, आपको निकालना है चेंज इन द वॉल्यूम, डेल वी कितना आया, बल्क मॉड्यूलस मुझे देकर. तो बेटा ये तो बहुत ही फंडामेंटल क्वेश्चन है, देखिए बल्क मॉड्यूलस की रिलेशन सबको पता है, माइनस डेल पी, माइनस इसलिए लगाया जाता है ताकि बल्क मॉड्यूलस पॉजिटिव मिले, बच्चे समझते हैं बल्क मॉड्यूलस नेगेटिव है, नहीं बेटा, चेंज इन वॉल्यूम, वॉल्यूम कम हो रहा है तो चेंज इन वॉल्यूम क्या हो जाएगा बेटा, माइनस, बल्क मॉड्यूलस नेगेटिव ना आए, कोई भी मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी नेगेटिव नहीं होता है, दे आर ऑलवेज पॉजिटिव, तो बल्क मॉड्यूलस कहीं नेगेटिव ना आ जाए, इसलिए सेफ्टी के लिए यहां पे ये माइनस है, याद रखें इसको. तो जब हमने प्रेशर चेंज किया तो बेटा चेंज इन वॉल्यूम अपॉन ओरिजिनल वॉल्यूम, ये मेरे पास आइडेंटिटी है. इसने मुझसे कहा कि ये बताओ चेंज इन वॉल्यूम कितना आया, तो बेटा अगर चेंज इन वॉल्यूम मैं निकालना चाहता हूँ, डेल वी ऊपर लाइए, बी नीचे चला जाएगा, तो ये आएगा डेल पी डिवाइडेड बाई बी, कुछ इस तरीके से आ जाएगा बेटा, ऊपर ऊपर आ जाएगा वी, द ओरिजिनल वॉल्यूम ऑफ द बॉल, वी ऊपर जाएगा, डेल वी इधर लाइए, बी नीचे आ जाएगा, तो दैट मीन्स आपके पास तो ये सबसे आसान तरीके से इसने रखा हुआ है. देखिए मैं वैल्यूज दे देता हूँ, चेंज इन प्रेशर कितना आएगा, हाँ ये एक चीज हो सकती है, मरीना ट्रंच जो है वो पैसिफिक में 11 किलोमीटर बीनीथ है, यहाँ पे अगर मैं कहूँ चेंज इन प्रेशर, दैट इज रो जी एच, चेंज इन प्रेशर जो आएगा, आप बोलेंगे सर एटमोस्फेरिक प्रेशर, देखिए बेटा
हम वही प्रेशर लेते हैं जिसकी वजह से चेंज आई। जब ये बॉल ऊपर सरफेस पे थी तब भी तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर था, तो नीचे जाने पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर ने इसका वॉल्यूम चेंज नहीं किया। फिर अगर चेंज ही करना था सरफेस पे ही कर देता, तो सरफेस से नीचे लाने का मतलब बेटा रो जी एच की वजह से चेंज आया, तो दैट मीन्स इट इज रो जी एच ऑरिजिनल वॉल्यूम डिवाइडेड बाय बल्क मॉड्यूलस। डेंसिटी ऑफ वाटर में वैल्यूज इंसर्ट कर देता हूं, 10^3 जी का आएगा बेटा 10, एच जो डेप्थ है बेटा नीचे दैट्स 11 किलोमीटर्स, इट्स 11 × 10^3 मीटर्स। ओके ओरिजिनल वॉल्यूम ऑफ द बॉल कितनी है बेटा, यहां पे था 0.32, ये आ गया बेटा ओरिजिनल वॉल्यूम डिवाइडेड बाय द बल्क मॉड्यूलस। बेटा यूनिट्स चेक किया करें तो कहीं पे कन्वर्जन्स होते हैं, 1.6 × 10^11, ये मेरे पास है इस तरीके से 1.6 × 10^11। तो बेटा ये हमारा सीधे आ गया बेटा चेंज इन वॉल्यूम। और जैसे मैं इसको सॉल्व करूं, जैसे 10^11 को ऊपर लाऊं तो -11 बन जाएगा बेटा, -11 में से ये 10^6 को खत्म कर दूं और थोड़ा सा सॉल्व करूं, 1.6 0.32 / 1.6 आंसर मिलेगा 2.2 × 10^-4। तो बहुत ही आसान और फंडामेंटल क्वेश्चन, तो बेटा कुछ नहीं करना है, दैट्स इट हाउ टू सॉल्व दिस न्यूमेरिक। चलिए बेटा a uniform cubical block is subjected to volumetric compression which decreases its each side by 2%, the bulk strain produced in it is, dekhiye beta kya keh raha hai, ek cubical block hai aapne us pe volumetric stress apply kar diya jiski wajah se uska jo har ek side hai wo 2% uski length kam ho gayi by 2%, you got my point। So ye keh raha hai ki bulk strain nikal diye, pehle hame samajhna chahiye har ek side uska 2% जो है वो कम हो गया, उसका क्या मतलब है, कैसे लिखा जाए। देखिए सबसे पहले मैं एक क्यूबिकल बॉडी बना देता हूं, क्यूब है तो हर एक साइड बराबर है, समझ लीजिए ए ए ए और ए एज लेंथ से, कंप्रेशन की वजह से, कंप्रेशन की वजह से हर एक साइड जो है परसेंटेज कितना उसमें रिडक्शन आ गया है, दैट इज डेल ए बाई ए इंटू 100, दैट्स इक्वल टू 2 which decreases its each side by 2%. Delhi ka matlab hua change in the length of the side divided by original length, initial length, that is the fractional change in the side length, into 100 percentage change, percentage change in the side length is 2। to beta ye jo point isne mention kiya wo is tarike se hum likh sakte hain। mujhe nikalna hai kya, the bulk strain produced in it, bulk strain sabko pata hai del v upon v, ye mujhe nikalna hai beta, देकर ये है निकालना, ये एज लेंथ और वॉल्यूम को कौन सी रिलेशन रिलेट करेगी, हम जानते हैं वॉल्यूम ऑफ द क्यूब इज इक्वल टू ए क्यूब, क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं। तो बेटा क्या एरर्स का कॉन्सेप्ट यूज करके मैं ये ना लिख दूं डेल वी बाई वी 3 times डेल ए अपॉन ए, बेटा मैं ऐसे लिख सकता हूं, तो मुझे सीधे मिल जाएगा बेटा बल्क स्ट्रेन। मुझे एक चीज बताइए, डेल ए बाई ए मुझे नहीं देकर है, मुझे डेल ए बाई ए इंटू 100 देकर है, इट वॉज द परसेंटेज चेंज, राइट। तो बेटा 100 को इधर लाइए तो डेल ए अपॉन ए इज इक्वल टू 2/100 में लिख सकता हूं, सो 3 × 2 दैट इज 6/100 इज द आंसर, सो इट इज 0.06 मस्ट बी द आंसर विच इज ऑप्शन नंबर 3, राइट। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, द डायग्राम रिप्रेजेंट्स द पोटेंशियल एनर्जी एज अ फंक्शन ऑफ इंटर एटॉमिक सेपरेशन आर, विच ऑफ द फॉलोइंग डायग्राम्स कॉरेस्पॉन्ड्स टू द स्टेबल मॉलिक्यूल फाउंड इन द नेचर। देखिए बेटा जब एक क्रिस्टल बनता है या मॉलिक्यूल बनता है तो आपको पता होना चाहिए जो एटम्स हैं वो आपस में नजदीक आते हैं, उनके नजदीक आने से क्या होता है बेटे, एटम्स पहले बहुत दूर थे, जब नजदीक आते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी कम होती है, क्योंकि सिस्टम स्टेबल बनने के लिए ही जो है बॉन्ड्स बनाता है, इंट्रैक्शन करते हैं एक एटम दूसरे एटम के साथ, स्टेबल होना चाहिए सिस्टम, और स्टेबल तब होगा जब एनर्जी सिस्टम की कम हो जाएगी। एंड ये समझ में आ रहा है हमें कि बेटा एटम्स नजदीक आ रहे हैं तो पोटेंशियल एनर्जी कम होनी चाहिए, तो इनिशियली जब एटम्स बहुत दूर है मॉलिक्यूल बनने के लिए, सबस्टेंस बनने के लिए, वो नजदीक आ रहे हैं तो बेटा पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है। लेकिन एक ऐसी जगह होती है जहां पे पोटेंशियल एनर्जी सबसे कम और उस टाइम सिस्टम सबसे ज्यादा स्टेबल है, लेकिन अगर आप उस डिस्टेंस से भी अंदर लाने की कोशिश करेंगे बेटा पोटेंशियल एनर्जी फिर से हाइक कर जाएगी, सिस्टम फिर से अनस्टेबल हो जाएगा।
जिस इक्विलिब्रियम डिस्टेंस पे मेंटेन रहकर ये एटम्स रह जाते हैं वहां पे पोटेंशियल एनर्जी सबसे कम, और उसी डिस्टेंस को कहते हैं बेटा इंटर एटॉमिक डिस्टेंस, जहां पे आप वो रेडियस वेडियस जो है रिलेट करते हो केमिस्ट्री में। ठीक, तो बेटा बेस्ट ग्राफ जो मैंने अभी आप के साथ शेयर किया ग्राफ नंबर 1 रिप्रेजेंट कर रहा है। देखिए क्यों डिस्टेंस कम हो रही है और पोटेंशियल एनर्जी देखिए कम हो रही है, नीचे की तरफ जा रहा है, कर्व नीचे जा रहा है। ये हो गया बेटा वो सबसे इंपॉर्टेंट पोजिशन जहां पे आकर रुक जाते हैं एटम्स और एक क्रिस्टल बन जाता है, एक मॉलिक्यूल बन जाता है। अगर उससे अंदर लाने की कोशिश करेंगे पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, सिस्टम अनस्टेबल होगा। सो ग्राफ नंबर 1 इज 110% करेक्ट। तो बेटा इसमें ग्राफ नंबर 1 आपका करेक्ट आएगा। चलिए बेटा चलते हैं नेक्स्ट पे। जस्ट वन सेकंड, देखिए नेक्स्ट पे चलते हैं हम। इट्स ए स्टेटमेंट फर्स्ट, ऑलमोस्ट ऑल द मेटल्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी डिक्रीजेस विद एन इंक्रीज इन टेम्परेचर। कहता है कि जितने भी सब्सटेंसेस हैं अगर हम उनको अगर उनमें टेम्परेचर इंक्रीज किया जाए तो क्या होता है, उनका मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी डिक्रीज होता है। दिस इज 100% करेक्ट स्टेटमेंट, तो बिल्कुल सही है। By increasing the temperature, the intermolecular forces decrease. Yes, that's right. कि जब आप temperature बढ़ाते हो, thermal जो आपको पता energy होती है बड़ा random vibrational energy वो बढ़ जाती है और जिसकी वजह से बड़ा modulus of elasticity कम होता है। So इसका मतलब वो both are correct. So बड़ा statement first is true, but this is no statement first is false wrong. Both statements are correct. ये दोनों statements बड़ा ये assertion reason नहीं है, दो statements हैं, both statements are correct. यहां पे आपको ये बताने की जरूरत नहीं है दैट इट ना दैट इट इज इन अकॉर्डेंस विद द असर्शन रीजन, नो यहां पे नहीं, यहां पे दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट। तो ये कॉन्सेप्ट है सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड, मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी कोई भी हो टेम्परेचर बढ़ाने से कम होता है और वजह क्या है कि इंटर एटॉमिक डिस्टेंसेज जो है बेटा वो बढ़ जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अ वायर ऑफ लेंथ एल, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए, तो उसमें हमने ऑप्शन को टिक किया, हाँ ऑप्शन नंबर बोथ स्टेटमेंट्स आर करेक्ट। ठीक है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस डिक्रीज, डिस्टेंस तो दूर हो जाती है और वो इंटर एटॉमिक फोर्स कम हो जाता है। ठीक है, ये सही है। अ वायर ऑफ लेंथ एल, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए इज हैंगिंग फ्रॉम फिक्स्ड सपोर्ट, द लेंथ ऑफ द वायर चेंजेस टू एल वन व्हेन मास एम इज सस्पेंडेड फ्रॉम इट्स फ्री एंड। द एक्सप्रेशन फॉर द यंग्स मॉड्यूलस इज, देखिए लेंथ एल की वायर सस्पेंडेड, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इसका ए है फिक्स्ड सपोर्ट से, लेंथ ऑफ वायर चेंजेस टू एल वन, बेटा नई लेंथ अब इसकी हो जाती है एल वन। ठीक है, जब इसके साथ मास अटैच किया जाता है एम फ्रॉम द फ्री एंड, द एक्सप्रेशन ऑफ द यंग्स मॉड्यूलस, यंग्स मॉड्यूलस सबको पता है एफ एल डिवाइडेड बाई ए डेल एल, दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ द यंग्स मॉड्यूलस। एफ फोर्स जो लगाया दैट्स एम जी, तो यहां पर एम जी आएगा, ऑरिजिनल लेंथ दैट्स एल, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए डेल एल चेंज इन द लेंथ, पहले लेंथ थी L, बाद में टोटल लेंथ देखकर L1, चेंज L1 माइनस L, सो द करेक्ट ऑप्शन मस्ट बी ऑप्शन नंबर थर्ड, एम जी एल डिवाइड बाई ए एल वन माइनस L, क्योंकि चेंज इन लेंथ है बेटा L1 माइनस L। अ लोड ऑफ 2 kg प्रोड्यूसेस एन एक्सटेंशन ऑफ 1 mm इन अ वायर ऑफ 3 मीटर इन लेंथ, देखिए क्या कह रहा है, एक वायर है ठीक है, इसमें लोड 2 kg लगाने से, 2 केजी का लोड लगाने से एक्सटेंशन आया 1 एमएम का, जबकि इसकी ओरिजिनल लेंथ जो थी वो थी बेटा 3 मीटर्स। यहां तक कहानी अच्छा, एंड 1 एमएम इन डायामीटर, और इसका जो डायामीटर है बेटा दैट्स 1 एमएम डायामीटर देकर, द यंग्स मॉड्यूलस ऑफ द वायर इज, सिंपली फॉर्मुला बेस्ड क्वेश्चन है, यंग्स मॉड्यूलस मुझे चाहिए बेटा, यंग्स मॉड्यूलस होता है एफ एल डिवाइडेड बाई ए डेल एल, इंसर्ट करेंगे वैल्यूज, एफ जो यहां पे एम जी दैट्स 20, ओरिजिनल लेंथ 3 मीटर्स है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पाई आर स्क्वायर, पाई 3.14, आर स्क्वायर मुझे डायमीटर दे करें तो डी बाई 2, 1 डिवाइडेड बाई 2 0.5, लेकिन 0.5 तो मैं लिख दूंगा तो ये तो हो गया बेटा डी बाई 2 स्क्वायर, लेकिन यहां पे एमएम है बेटा तो 10 raised power minus 3, अब चढ़ाइए इसको square, तो मैंने बेटा जो है लिखा d by 2, वो 0.5 हो गया मेरा d by 2, क्योंकि d 1 था, और 10 raised power minus 3 का whole square, देखिए बेटा यहाँ पे 6 हो जाएगा, 5 has a 25, यहाँ पे बन जाएगा 0.25, 0.25, 10 raised power minus 6,
3.14. तो ये हमारा एक जो है कंप्लीट स्टेप हो गया यहाँ पे. यू नीड टू ओनली सिंप्लीफाई इट फ्रॉम हियर ऑनवर्ड्स. 3 2 6 6 डिवाइडेड बाय दिस एंड द आंसर मस्ट कम 6 7.48 इनटू 10 इज व्हाट 10. सॉल्व करने के बाद आपको सीधे मिल जाएगा ऑप्शन नंबर 3. ऑप्शन नंबर 3 विच इज 7.48 इनटू 10 इज व्हाट 10. आपको ज्यादा कुछ नहीं करना बेटे, ये सिंपल स्टेप्स में आप सॉल्व कर सकते हो. मतलब स्टेप्स तो ऐसे मैंने दिखाए, जस्ट यू नीड टू कैंसिल आउट द थिंग्स, दैट्स इट. A metallic rod of length L and cross sectional area A is made of material Y, Young's modulus Y. देखिए क्या कह रहा है. एक metallic rod है जिसकी length L है, area of cross section A है और इसका Young's modulus Y है. If the rod is elongated by an amount of Y, कहता है इसमें elongation आई, मतलब del L जो है वो small Y से represent किया, then the work done is proportional to. आप इसको एक्सटेंड करिए, वर्क डन इसके ऊपर करिए और इसमें इतना एक्सटेंशन लाइए, वो वर्क डन आपको बताना है किसके प्रोपोर्शनल है. ठीक है, तो बेटा कॉमन सेंस जो हम वर्क करेंगे दैट विल गेट स्टोर्ड इन फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. सो द पोटेंशियल एनर्जी वी नो, सो वर्क डन इज इक्वल टू द पोटेंशियल एनर्जी जो स्टोर होगी बेटा इसमें. सो डब्ल्यू ही यू होता है एंड किसके बराबर होता है, 1/2 ऑफ स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन, 1/2 ऑफ स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन. तो बेटा 1/2 ऑफ स्ट्रेस into strain. अब क्वेश्चन यहां पे ये है, लोड या कुछ इसने तो दिया नहीं है, तो स्ट्रेस को मैं स्ट्रेन के टर्म्स में अगर लिख दूं, इनटू यहां पे वॉल्यूम लिख दीजिएगा, इनटू वॉल्यूम. तो अब ध्यान से देखिए यहां पे क्या लिखूंगा मैं, 1/2 स्ट्रेस को मैं एलिमिनेट करूंगा इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेन. स्ट्रेस बाय स्ट्रेन इज इक्वल टू y, स्ट्रेन इनटू y इज स्ट्रेस. सो स्ट्रेन स्क्वायर y स्ट्रेन स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम, स्ट्रेन स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम. वॉल्यूम है ए इंटू एल, वैसे एल जो है इसने स्मॉल एल से रिप्रेजेंट किया. इस तरीके से मैं लिखूं यहां पे. अब ध्यान से सुनिएगा बेटा, सो द फाइनल स्टेप इज 1/2. स्ट्रेन कितना है इस वायर में बताइए, दैट्स वाई, स्मॉल वाई. तो यहां पे यंग्स मॉड्यूलस वाई है, स्ट्रेन वाई आया यहां पे, सॉरी एक्सटेंशन है. स्ट्रेन कितना आया बेटा, चेंज इन लेंथ बाय ओरिजिनल लेंथ, स्मॉल वाई इज द चेंज इन लेंथ बाय ओरिजिनल लेंथ दैट इज स्मॉल एल का होल स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय द वॉल्यूम दैट इज ए इंटू एल. यहां पे हमें बताना प्रोपोर्शनलिटी स्मॉल वाई के साथ, तो स्मॉल वाई के साथ सीधे वाई स्क्वायर है बेटा. आप यहां पे एल स्क्वायर, एक एल कटेगा, लेकिन लेंथ के साथ हमें प्रोपोर्शनलिटी नहीं बतानी है, हमें बतानी है बेटा जो एक्सटेंशन है, तो एक्सटेंशन का स्क्वायर आ रहा है. ऑप्शन नंबर 3 इज करेक्ट. तो बेटा यहां पे आप देख लीजिएगा, मैंने कुछ ज्यादा खास नहीं किया, स्ट्रेस को लिखा इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेन. गोइंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन अ रबर बॉल इज टेकन टू द बॉटम ऑफ द सी of depth 1400 meters, its volume decreases by 2%. The bulk modulus of rubber ball is this, density is this and g is this. देखिए बेटा क्या कह रहा है, कहता है एक रबर बॉल को हमने बॉटम ऑफ द सी पे ले लिया, जिसकी वजह से सीधी बात है कंप्रेशन आएगा प्रेशर बढ़ने से. डेप्थ ऑफ 1400 मीटर्स आप नीचे चले गए इस बॉल को लेकर 1400 मीटर्स, वॉल्यूम डिक्रीजेस बाय 2%, मतलब हुआ डेल वी बाई वी इंटू 100 इज इक्वल टू 2, ऐसा बताया गया. वॉल्यूम डिक्रीज बाय दिस मच परसेंट, तो ऐसे लिखेंगे. द बल्क मॉड्यूलस ऑफ द बॉल इज, मुझे निकालना बेटा बल्क मॉड्यूलस. बल्क मॉड्यूलस आपको बताया कितना प्रेशर में चेंज आया, डिवाइडेड बाय चेंज इन वॉल्यूम अपॉन ओरिजिनल वॉल्यूम. तो चेंज इन वॉल्यूम बाय ओरिजिनल वॉल्यूम यहां से निकालेंगे, सो चेंज इन वॉल्यूम बाय ओरिजिनल वॉल्यूम 2/100 आ जाएगा बेटा. तो यहां पे तो ये मिल गया चेंज इन प्रेशर रो जी एच, तो बेटा यहां पे मैं लिखूंगा रो जी एच. रो हुआ 10^3, जी हुआ 10, डेप्थ हुई बेटा 1400 मीटर्स, डिवाइडेड बाई डेल वी बाई वी हुआ 2/100, तो 100 ऊपर लाइए तो 10^2 यहां पे और ऐड कर दीजिए. तो यहां पे अगर मैं देखूं 10^2 और 3 हुआ 5, 5 और 1 हुआ 6, 6 और 2 ऐड कर दीजिए बेटा 8, 14 डिवाइड बाई 2 हुआ 7, 7 इंटू 10^8. ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज करेक्ट. तो सिंपल सो आप यहां पे सिंपलीफाई कर सकते हैं, यहां पे 7 मिलेगा और ये 8 आ रहे हैं बेटा, तो आंसर आएगा 7 × 10^8. इस तरीके से मिला हमें बल्क मॉड्यूलस, राइट. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन है बेटा. ए स्फेरिकल बॉल कॉन्ट्रैक्ट्स इन वॉल्यूम बाय 0.2%, कॉन्ट्रैक्ट्स बाय वॉल्यूम डेल वी बाय वी इनटू 100 इज इक्वल टू 2. गलती ये कर देते हो आप लिखते हो फिर से 2%, आपने परसेंट यहां मेंशन कर दिया, तो फर्दर 2% लिखने का क्या मतलब है. ठीक है, वैसे 2 नहीं है तो 0.02 जो देकर है वहां पे, कॉन्ट्रैक्ट्स बाय 0.02, बट फिर से परसेंट मत लिखिए क्योंकि आप परसेंट मेंशन कर चुके हैं.
व्हेन सब्जेक्टेड टू अ नॉर्मल यूनिफॉर्म प्रेशर ऑफ 50 एटमॉस्फेयर. क्या था, जब हमने प्रेशर एग्जर्ट किया 50 एटमॉस्फेयर. एटमॉस्फेयर इज नॉट द एसआई यूनिट, पास्कल इज द एसआई यूनिट. 10 रेज पर 5 से मल्टीप्लाई करिए, पास्कल्स में कन्वर्ट हो गया. द बल्क मॉड्यूलस ऑफ द वायर इज ऑफ द मटीरियल इज, बल्क मॉड्यूलस चेंज इन प्रेशर वो तो दिया है, 50 इंटू 10 रेज पर 5 डिवाइड बाई डेल वी बाई वी, वो तो यहां से मैं निकाल सकता हूं, इट इज 0.02 डिवाइडेड बाई 100. तो बेटा 100 ऊपर जाएगा, 10 रेज पर 2 ऊपर बनेगा. तो यहां पे आप देख सकते हैं, अगर मैं इसको 2 बना दूं तो ये बनेगा 2 इंटू 10 पर माइनस 2, इफ आई एम नॉट रॉन्ग 10 पर माइनस 2, वो ऊपर बनेगा 10 पर प्लस 4, 5 और 4 हो गया बेटा 9, 50 डिवाइडेड बाई 2 हो जाएगा 25, 25 इंटू 10 पर 9, 2.5 इंटू 10 पर 10. सो द आंसर इज ऑप्शन नंबर 3. बेसिक फंडामेंटल चीजें अगर आपको पता हो, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो और आपको पता है कि आप क्या लिख रहे हो बेटा, क्वेश्चंस बिकम सिंपल, राइट. लेकिन अगर आपको नहीं पता आप क्या लिख रहे हो बेटा, फिर तो ये किसी पजल से काम नहीं होगा, और एक ऐसा पजल जो भूल भुलैया से ज्यादा खतरनाक. चलिए, अ वायर ऑफ टू अ वायर इज 2 मीटर इन लेंथ सस्पेंडेड वर्टिकली स्ट्रेच्ड बाय 10 mm व्हेन मास ऑफ 10 kg इज अटैच्ड. देखिए, वायर 2 मीटर लेंथ में है, आपने इसको सस्पेंड किया वर्टिकली. कहता है जब हम इसको 10 kg जो वेट इसके साथ अटैच कर देते हैं, इसमें एक्सटेंशन आ रहा है. कितना एक्सटेंशन आ रहा है? 10 mm का, 10 mm का इसमें एक्सटेंशन आ रहा है इतने लोड की वजह से. ओके, द इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी गेन्ड बाय द वायर इज, देखिए बेटा मुझे सीधे सीधे दिख रहा है एक्सटेंशन देकर और लोड देकर इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी बतानी है. बहुत आसान, इलास्टिक पोटेंशियल इज 1/2 ऑफ लोड. मैंने आपको पहले ही बता दिया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट, लोड इंटू एक्सटेंशन. और यूनिट्स का ख्याल रखें बेटा, 1/2 ऑफ लोड तो सीधे मुझे दिख रहा है 100 mg, इंटू एक्सटेंशन कितना है बेटे 10 mm, सो इट इज 10 mm, 10 पावर माइनस 3. तो यहां पे देखिए, 2 और 1 3 हुए, 3 और 3 तो यहां पे खत्म हो जाएंगे बेटा, 1/2 0.5 जूल, आंसर इज 0.5. 10 पावर माइनस 3 और ये दो 10 पावर प्लस 3 कैंसिल हो जाएंगे, 1/2 0.5 जूल इज द आंसर. बहुत आसान. चलिए मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. अ वायर ऑफ लेंथ एल, एक वायर है जिसकी लेंथ है एल एंड क्रॉस सेक्शनल एरिया ए मेड ऑफ मटीरियल ऑफ यंग्स मॉड्यूलस वाई, द वर्क डन इन स्ट्रेचिंग द वायर बाय एन अमाउंट ऑफ एक्स. कितना वर्क लगेगा, द वर्क डन इन स्ट्रेचिंग द वायर बाय अमाउंट ऑफ एक्स. इतना एक्स जो है एक्सटेंड करने में, यानी डेल एक्स मुझे देकर, डेल एक्स या डेल एल कह दीजिए, डेल एल मुझे देकर है, दैट्स इक्वल टू एक्स एंड व्हाट आई हैव टू फाइंड द वर्क डन. वर्क डन फिर से कहूंगा इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी. देखिए बेटा यहां पे कितना वर्क लगेगा, तो वर्क निकालिए, मतलब इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी. इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी 1/2 ऑफ स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन. मैं देखूंगा किन टर्म्स में मेरे लिए बेटर रहेगा जब हम एक्सटेंशन, तो मुझे यहां पे सीधे सीधे स्ट्रेन निकालना आएगा आराम से, डेल एल देकर ओरिजिनल लेंथ ये, तो स्ट्रेस को लिखूंगा इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेन. तो देखिए क्या आएगा, 1/2 ऑफ स्ट्रेस को इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेन, वाई इंटू स्ट्रेन, वाई इंटू स्ट्रेन, तो वाई इंटू, तो बन जाएगा स्ट्रेन स्क्वायर इंटू वॉल्यूम ऑफ द वायर. अब लिखेंगे बड़ा अच्छे से, 1/2 ऑफ यंग्स मॉड्यूलस वाई है, स्ट्रेन कितना आया, चेंज इन लेंथ एक्स है बड़ा, ओरिजिनल लेंथ एल है, इंटू, लेकिन इसका होल स्क्वायर आएगा यहां पे, इंटू वॉल्यूम आएगा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए लेंथ एल. एल स्क्वायर के बदले एक एल, एक एल कटेगा, नीचे एल बचेगा, ऊपर एक्स स्क्वायर. तो माय आंसर इज 1/2 ऑफ वाई एक्स स्क्वायर अपॉन एल इंटू ए. सो दिस द आंसर, देख लीजिए कौन सा आप करेक्ट आएगा, वाई ए एक्स स्क्वायर बाई 2 एल. आई थिंक ऑप्शन नंबर 2 सेटिस्फाई करता है हमारे आंसर को. ठीक है बेटा, तो इस तरीके से हमें आंसर मिल जाएगा. जस्ट वन सेकेंड, सॉरी बेटे थोड़ा सा प्रॉब्लम था यहाँ पे. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं. व्हाट इट सेज, टू एग्जैक्टली सिमिलर वायर्स ऑफ स्टील एंड कॉपर आर स्ट्रेच्ड बाय इक्वल फोर्सेस. इफ द टोटल इलोंगेशन इज 2 cm, देन हाउ मच इज द इलोंगेशन इन स्टील एंड कॉपर वायर्स रेस्पेक्टिवली. बहुत आसान, देखिए दो वायर्स हैं बेटा, एक बनी है किस चीज की, स्टील एंड कॉपर. तो बेटा दो वायर्स हैं, एक स्टील की बनी, एक कॉपर की बनी, आपने सीरीज में ज्वाइन कर दिया.
और फिर इन पे लोड अप्लाई किया। टोटल एक्सटेंशन दोनों में मिला के जो एक्सटेंशन है वो है बेटा 2 सेंटीमीटर। आपको बताना है फिर स्टील में कितना एक्सटेंशन आया था और कॉपर में कितना आया था, देकर क्या इनके यंग्स मॉड्यूलस। ये बेटा सबसे आसान क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा टाइम लेगा, आपको सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे मैं बता देता हूं, देखिए हमें यंग्स मॉड्यूलस देकर है। यंग्स मॉड्यूलस जब क्यों होता है, एफ एल डिवाइडेड बाई ए डेल एल, ये तो हम जानते हैं। तो हम क्या करेंगे यहां पे बेटा, हम लिखेंगे डेल एल। जैसे स्टील में या कॉपर में कितना आया होगा, वो आया होगा एफ एल डिवाइडेड बाई ए इंटू वाई। दिस इज द एक्सटेंशन प्रोड्यूस्ड इन लेट अस सपोज स्टील। तो अगर स्टील में आएगा तो बेटा इस तरीके से लिखेंगे। अच्छा कॉपर, सॉरी कॉपर है दूसरा, हाँ कॉपर है दूसरा, उसका एक्सटेंशन भी लिखेंगे। तो एक का लिखेंगे स्टील में कितना आया, दूसरा लिखेंगे कॉपर में कितना आएगा। तो दो हो गए, डेल एल स्टील डेल एल कॉपर, दो इक्वेशंस बन गई। तो बेटा मुझे ये पता है कि टोटल एक्सटेंशन जो फिर होगा वो तो होगा डेल एल स्टील प्लस डेल एल कॉपर। ये तो मैं कह सकता हूं कि टोटल एक्सटेंशन के बराबर, चलो टोटल एक्सटेंशन यहां पे मुझे देकर है 2 सेंटीमीटर का। तो मैं इसके बाद 2 सेंटीमीटर लिख सकता हूं, 2 सेंटीमीटर का एक्सटेंशन है। वैसे अगर ऐसा ही मैं लिख दूं तो यहां पे लिख सकता हूं मैं 2 × 10⁻²⁻²⁻² मीटर्स। डेल एल स्टील के बाद में ये डाल सकता हूं एफ एल ए वाई, इस तरीके से उसमें डाल सकता हूं एफ एल ए वाई। लेकिन देखिए क्या करना है, एग्जैक्टली सिमिलर वायर्स मतलब क्या हुआ, मतलब उनकी लेंथ भी बराबर है, उनका एरिया भी बराबर है बेटा। यंग्स मॉड्यूलस मुझे उनका दे कर है, टू एग्जैक्टली सिमिलर वायर स्टील एंड कॉपर आर एक्सटेंडेड बाय इक्वल फोर्सेस, उन पे लगने वाला फोर्स भी बराबर है बेटा, ठीक है एक्सटेंड बाय इक्वल फोर्स। इफ द टोटल एक्सटेंशन 2 सेंटीमीटर, टोटल एक्सटेंशन इतना है, देन हाउ मच इज द इलोंगेशन इन द स्टील एंड कॉपर वायर्स रेस्पेक्टिवली। हमें निकालना एक्सटेंशन इन कॉपर एंड दिस। तो बेटा आपको करना कुछ नहीं था, डेल एल इज इक्वल डेल एल स्टील प्लस डेल एल कॉपर। अब इसमें ये दो इक्वेशन डाल दीजिए बेटा, यानी यहां पर आएगा एफ एल स्टील, वो तो सेम है, ए वाई एरिया भी सेम है, लेकिन यंग्स मॉड्यूलस ऑफ स्टील अलग है, तो मैं लिखूंगा वाई एस। इस तरीके से उसमें क्या लिख दूं, एफ फोर्स सेम है, लेंथ सेम है, एरिया उसका सेम है, लेकिन ए कॉपर आएगा बेटा। यहां से मैं क्या कॉमन निकाल सकता हूं, एफ एल बाई ए, वो मैं कॉमन निकाल सकता हूं एफ एल अपॉन ए। अंदर क्या आएगा, 1/y स्टील + 1/y कॉपर। देखिए बेटा बहुत आसान, ये मुझे दोनों देख कर है बेटा, इसको मैं सॉल्व कर सकता हूं और निकालूंगा एफ एल बाई ए। ध्यान से सुनिए, जब मैं एफ एल बाई ए निकालू, यहां से मैं एफ एल बाई ए आराम से सॉल्व कर सकता हूं क्योंकि इतना सॉल्व हो जाएगा, उसको इधर साइड में ले लीजिए 2 × 10⁻²⁻² के साथ। एफ एल बाई ए वाई आपको मिल गया राइट, ए मिला एफ एल बाई ए, वो यहां डालूंगा मैं बेटा। वाई एस अगर मैं यहां पे लिख दूं तो मुझे एक्सटेंशन इन स्टील मिला, और एफ एल बाई ए यहां पे डाल के अगर वाई कॉपर लिख दूं तो मुझे मिलेगा एक्सटेंशन इन कॉपर। तो बहुत आसान है बेटा, मैं फिर से बता दूं कि हम जो ये क्वेश्चन कर रहे हैं ये थोड़ा सा लेंथी है, क्यों, क्योंकि इसमें थोड़ी सी मैथमेटिक्स आपको यहां पे वाई एस डालना है जो कि 20 × 10⁻¹ वाई कॉपर डालना है थोड़ा सा, लेकिन उतना बड़ा भी नहीं है, आई डोंट थिंक सो, क्योंकि एफ एल बाई ए कॉमन निकालना है, इसको इधर शिफ्ट करना है। एफ एल बाई ए का वैल्यू निकालिए, एफ एल बाई ए एक बार वो मिल गया, एफ एल बाई ए इधर डालिए। इफ यू राइट दियर वाई एस आपको एक्सटेंशन स्टील मिलेगा, इफ यू राइट दियर वाई कॉपर एक्सटेंशन कॉपर। सो जब आप ये सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिलना चाहिए ऑप्शन नंबर 2, 0.75 1.25 सेंटीमीटर आपको आंसर मिल जाएगा। दैट्स इट, तो बहुत ही आसान और फंडामेंटल क्वेश्चन है बेटा। हाँ ये मैं मानता हूं कि थोड़े से स्टेप्स लेगा क्योंकि आपको थोड़ा सा मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा। Energy stored per unit volume in a stretched wire having Young's modulus Y and stress S. Stress देकर S is. देखिए energy stored per unit volume, तो volume को नीचे लाओ. Energy stored per unit volume. तो पता होना चाहिए 1/2 of stress into strain होता है. यहां पे जो volume था वो तो मैंने नीचे लाया. ये कह रहा है stress S है और Young's modulus Y है. Strain देकर नहीं है, तो strain को लिखेंगे in terms of stress. स्ट्रेन, स्ट्रेस बाय स्ट्रेन इज इक्वल टू यंग्स मॉड्यूलस, स्ट्रेस बाय स्ट्रेन, स्ट्रेन को एलिमिनेट करना है।
तो बेटा स्ट्रेन को अगर मुझे एलिमिनेट करना है तो ये आएगा स्ट्रेस बाय वाई, तो स्ट्रेस स्क्वायर बाय वाई इज द आंसर. स्ट्रेस ऑफ एस एस स्क्वायर बाय 2 वाई मस्ट बी द आंसर, दैट इज द पोटेंशियल एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम. एस स्क्वायर बाय 2 वाई, आई थिंक ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 3, एस स्क्वायर बाय 2 वाई. तो बेटा ये इसका आंसर आएगा, बहुत आसान. चलिए, वायर इज सस्पेंडेड वर्टिकली फ्रॉम वन एंड एंड इज स्ट्रेच्ड बाई अटैचिंग ए वेट ऑफ 200 न्यूटन्स. देखिए, वायर को सस्पेंड किया आपने, 200 न्यूटन का जो है वेट इसके साथ चिपका दिया टू द लोअर एंड. द वेट स्ट्रेचेस द वायर बाई 1 mm. क्या था इसमें एक्सटेंशन आया 1 mm का. द इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी गेन्ड बाय द वायर इज, आपको बताना इसमें कितना गेन आया. फिर से मैं वही बता दूं, लोड इनटू एक्सटेंशन. तो ये बेटा जब आप सॉल्व करेंगे इट इज 0.1 जूल. तो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी फिर से 1/2 ऑफ लोड, दैट्स 200 इनटू एक्सटेंशन 10^-3. तो बेटा यहां पे 100 आ जाएगा इनटू 10^-3 0.1. ऑप्शन ऑफ फर्स्ट ये तो हमने अभी किया बिल्कुल. फॉर एन आइडियल लिक्विड, देखिए बेटा पहले मैं लिक्विड की बात करूं. जो रियल लिक्विड होता है उसमें सिर्फ बल्क मॉड्यूलस ही होता है, ना उसमें शेयर मॉड्यूलस होता है, डिफाइन किया जा सकता है, ना यंग्स मॉड्यूलस. लेकिन यहां पे लिखा है बेटा जो है आइडियल लिक्विड के बारे में एक बात याद रखें, दैट इसका जो बल्क मॉड्यूलस होता है वो इनफाइनाइट होता है. आप बोलेंगे कैसे? देखिए, आइडियल वो होता है जो इनकंप्रेसिबल और नॉन विस्कस. अगर इनकंप्रेसिबल तो चेंज इन वॉल्यूम जीरो. अगर बल्क मॉड्यूलस देखा जाए, बल्क मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिक स्ट्रेस बाय स्ट्रेन, तो स्ट्रेस रहने दीजिए. स्ट्रेन क्या हुआ? चेंज इन वॉल्यूम बाय ओरिजिनल, चेंज इन वॉल्यूम नीचे. तो आइडियल वो है जिसमें चेंज इन वॉल्यूम जीरो. यहां जीरो लिख दो, बल्क मॉड्यूलस सीधे इनफिनाइट आएगा, बल्क मॉड्यूलस इनफिनाइट होता है. और दूसरी बात याद रखिए कि इसमें जो शेयर मॉड्यूलस होता है बेटा वो जीरो होता है, शेयर मॉड्यूलस जीरो होता है. तो इस हिसाब से करेक्ट ऑप्शन जो है, देखिए द बल्क मॉड्यूलस इज इनफिनाइट, यस इट्स करेक्ट. बल्क मॉड्यूलस इज जीरो, नो चेंज इन वॉल्यूम इज जीरो. शेयर मॉड्यूलस इज इनफिनाइट, नो शेयर मॉड्यूलस इज जीरो. द शेयर मॉड्यूलस इज जीरो, ऑप्शन नंबर डी एंड ए आर करेक्ट. ए एंड डी आर करेक्ट, ऑप्शन नंबर फर्स्ट. तो बेटा इसके करेक्ट आंसर्स हो जाएंगे. ठीक है, टू बॉडीज ऑफ मास m एंड 9 m आर प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ r. द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ऑन द लाइन ज्वाइनिंग द बॉडीज वायर द ग्रेविटेशनल फील्ड इज इक्वल टू जीरो. देखिए बेटा, आपको पोटेंशियल वहां निकालना है जहां पे इनकी वजह से जो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी है वो जीरो है, विल बी. ठीक है, तो बहुत आसान है. देखिए, एक मास है m, एक मास है 9 m, सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस ऑफ r, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आर प्लेस एट अ डिस्टेंस ऑफ r, कैपिटल r. द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, पोटेंशियल वहां निकालना है जहां पे ग्रेविटेशनल जो इंटेंसिटी है मतलब E जो है वो जीरो है. बेटा अब मुझे बताइए, इसका ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी कहां की तरफ होगा? ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी तो बेटा वो तो इधर की तरफ होगा. इसका ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी इधर की तरफ होगी. ज्यादा मास है तो ज्यादा ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी, मतलब वो बीच में तो पॉइंट होगा नहीं, वो ज्यादा नजदीक होगा ना इसके. लेट अस सपोज वो m से दूर एट अ डिस्टेंस ऑफ x, x दूर है, तो बताइए बाकी कितना बचा? दैट वुड बी r माइनस x. ये वो पोजीशन है जहां पे नेट ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी जीरो है बेटा, जीरो है. अब ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी किसके बराबर होता है बेटा? जी एम बाई आर स्क्वायर. तो बताइए, पहले का ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी वहां पे g, इसका मास m, डिवाइडेड बाई यहां से यहां तक डिस्टेंस, हमने x लिया x स्क्वायर, बराबर होगा उसकी ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी जी 9 m डिवाइडेड बाई आर माइनस एक्स का होल स्क्वायर. बेटा ये जब बराबर होंगे मैग्नीट्यूड में, अपोजिट तो डायरेक्शन में है ही, तो बेटा तब जाकर ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी वहां पे जीरो होगी. जी एम कैंसिल हो जाएगा. यहां से मुझे पता ये चला आर माइनस एक्स डिवाइडेड बाई एक्स का होल स्क्वायर, यहां पे मुझे मिला, मैंने इधर लिया और कॉमन स्क्वायर इज इक्वल टू 9. स्क्वायर इधर ले लीजिए, स्क्वायर रूट बनेगा, स्क्वायर रूट ऑफ 9 हो गया 3 बेटा. तो मेरे पास आंसर आया आर माइनस एक्स डिवाइडेड बाई एक्स इज इक्वल टू 3. तो बेटा ये 3x बनेगा, 3x प्लस एक्स हुआ 4x, तो आंसर मुझे मिला यानी r इज इक्वल टू 4x मिला. x इज इक्वल टू r बाई 4, यानी अगर मैं इस छोटे मास से डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस दूर जाऊं, r बाई 4, वहां पे r बाई 4 पे, छोटे मास से r बाई 4 पे e जीरो होगा. अगर यहां पे e जीरो है तो x मिल गया r बाई 4, तो बचा कितना फिर? r माइनस r बाई 4, इट इज 3r बाई 4. देखिए r माइनस r बाई 4, सो इट इज
आर माइनस आर बाई फोर, इट्स फोर आर माइनस आर, थ्री आर बाई फोर, थ्री आर बाई फोर ये डिस्टेंस हुई, ये हो गई बेटा फोर आर। अब मुझे चाहिए वहां पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, तो बेटा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल किसके बराबर होगा वहां पे? आई थिंक आपने इसका स्क्रीनशॉट लिया होगा, ठीक है राइट। तो ध्यान से देखिए बेटा, अब मुझे निकालना आर बाई फोर, तो मुझे मिल गया डिस्टेंसेज, मुझे मिल गई, तो वो जगह मुझे मिल गई जहां पे मुझे वी निकालना है। बताइए बेटा इसका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और इसका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल अब कितना होगा? छोटे वाले का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होगा माइनस जी एम डिवाइडेड बाई आर, और वो एक्स है और वो आर बाई फोर है, तो आर फोर इधर जाएगा। उसका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल वहां पे माइनस जी एम के बदले 9m, उसका मास है 9m, डिवाइडेड बाय कितना डिस्टेंस दूर है? 3r बाय 4, 4 ऊपर चला जाएगा। कॉमन क्या निकलेगा? 4gm बाय r, 4gm बाय r कॉमन निकलेगा, माइनस भी बाहर निकाल दीजिए, तो पहले में बचा 1 और दूसरे में क्या बचा बेटे? आई थिंक 9, 9 बचा, 1 माइनस 9, 9 एक सेकंड, 4 बाय 9 बाय 3 यहां पे आ जाएगा बेटा, है ना, क्योंकि यह मैंने जी एम जी फोर जी एम बाई आर कॉमन निकाला, ठीक है। तो ये बचेगा 3 3 9 हो गया, 1 माइनस 3 दैट्स माइनस 2, 2 4 8 सो इट इज 8। एक सेकंड, मैंने कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दी, जस्ट वेट, द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल विल बी, एक सेकंड, माइनस 4 है, अच्छा यहाँ पे माइनस नहीं, यहाँ पे क्योंकि मैंने माइनस बाहर निकाला था, सॉरी मैंने बाहर माइनस निकाला था, तो यहाँ पे तो प्लस आ जाएगा। हाँ 3 प्लस 1 4 हो गया, 4 4 जा हुआ बेटा 16, राइट, सो आंसर इज माइनस 16 जी एम बाई आर, सो ये इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर 4। देखिए मैंने माइनस बाहर निकाला तो यहाँ पे मुझे प्लस लिखना था और मैंने माइनस लिख दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ए सैटेलाइट इज ऑर्बिटिंग जस्ट अबव द सरफेस ऑफ द अर्थ विद टाइम पीरियड टी, if d is the density of the earth and g is the universal gravitational constant, the quantity 3 pi by gd represents, ek satellite hai above the surface of earth jiska time period t hai, dekhiye ye earth hai satellite, ye ghum raha hai iske around, ye satellite ghum raha hai aur iska time period t hai, if the density of the earth is, density of earth de kar hai d, theek hai, aapko kya batana hai, aapko batana hai ye quantity 3 pi by gd किसको रिप्रेजेंट करना है? आपको पता होना चाहिए द टाइम पीरियड ऑफ द सैटेलाइट इज इक्वल टू पाई, डायरेक्ट फॉर्मूला डेराइव भी किया जा सकता है, एम वी स्क्वायर बाय आर को आप जो है बैलेंस करिए या इक्वेट कर दीजिए ग्रेविटेशनल फोर्स के साथ, ग्रेविटेशनल फोर्स ही यहां पे एम वी स्क्वायर बाय सेंट्रीपिटल फोर्स का काम करेगा, और वहां से हमें यह ब्यूटिफुल आइडेंटिटी फिर मिल जाती है 2 पाई, इट इज आर क्यूब डिवाइडेड बाई जी एम, ये हमारे पास होता है बेटा टाइम पीरियड ऑफ द सैटेलाइट, डायरेक्ट फॉर्मूला। अब ध्यान से देखिए, क्योंकि मुझे डेंसिटी के बारे में बात करनी है, तो m को मैं रिप्लेस करूंगा इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी, इन टर्म्स ऑफ d, तो कैसे लिखें मास ऑफ अर्थ फिर? बहुत आसान, 4 बाई 3 पाई आर क्यूब, तो बेटा मेरे पास रिलेशन बन गई 2 पाई, इट इज रूट ऑफ आर क्यूब, एम के बदले 4 बाई 3 पाई आर क्यूब, ये हो गया वॉल्यूम इन टू डेंसिटी, दैट इज डी, आर क्यूब कैंसिल हो गया बेटा, ये मेरे पास एक्सप्रेशन आ रहा है इस तरीके से, ठीक है, तो यहां पे मैं लिख सकता हूं 2 पाई, इट इज रूट ऑफ 3 ऊपर चला जाएगा, 3 डिवाइडेड बाई 4 पाई डी, ये आ जाएगा मेरे पास बेटा, ये आ जाएगा टी, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड से क्या मिलेगा, टी स्क्वेयर इज इक्वल टू 4 पाई स्क्वेयर, 3 डिवाइडेड बाई 4 पाई डी, मुझे किसका वैल्यू बताना है, 3 पाई बाई जी डी, देखिए बेटा पहले तो ये देखिए पाई और 1 पाई कैंसिल हो गया, ऊपर बचा 4 3 पाई और नीचे बचा बेटा एक सेकंड, मैंने जी नहीं लिखा यहाँ पे, इट इज जी, जी बेटा ये ग्रेविटेशन कौन सा, ये तो मास का वैल्यू है जी, और यहाँ पे भी आ जाएगा वो जी, और नीचे बचा जी डी, आई थिंक इफ आई नॉट रॉन्ग 4 एंड 4 भी कैंसिल होगा यहाँ पे, ठीक है, तो यहां पे बचा बेटा सॉरी 4 नहीं आएगा, 3 पाई बाई जी डी बचा टी स्क्वायर, सो द आंसर इज यहां पे देखिए क्या मुझे मिला, 3 पाई बाई जी डी टी स्क्वायर के बराबर, सो विच इज माई ऑप्शन नंबर 3। बहुत आसान है बेटा, मैंने कुछ नहीं किया, टाइम पीरियड का एक्सप्रेशन लिखा, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, कैंसिलेशन हुआ आर क्यूब, जब मैंने स्क्वायरिंग की 2 2 4, फिर वो 4 और ये 4 कट गया बेटा, रूट कट जाएगा और आंसर मिला 3 पाई बाई जी डी, मुझे यहां से बचा टी स्क्वायर के बराबर, ऑप्शन नंबर 3 के 3 इज द करेक्ट वन। द एस्केप वेलोसिटी ऑफ द बॉडी ऑन द अर्थ सरफेस इज 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, इफ द सेम बॉडी इज प्रोजेक्टेड अपवर्ड्स
विद अ वेलोसिटी 22.4 किलोमीटर पर सेकेंड. देखिए एस्केप वेलोसिटी है बेटा 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, लेकिन आप दे रहे हो बेटा 22.4 किलोमीटर पर सेकेंड, जो कि ज्यादा है, जो कि ज्यादा है. गिवन जो वेलोसिटी है जो आप दे रहे हो वो ज्यादा है एस्केप से, तो दैट मींस एक तो एक ग्रेविटेशनल पुल से बाहर जाएगा. लेकिन ग्रेविटेशनल पुल से बाहर जब जाते थे जाती है एक बॉडी, जब आप वेलोसिटी इतनी देते हो, तो जैसे ही ग्रेविटेशनल पुल से बाहर आता है वहां पे इसकी वेलोसिटी हो जाती है बेटा जीरो. वो होती है एस्केप वेलोसिटी, दैट वंस इट जस्ट नाउ यू कैन से इमर्ज आउट ऑफ द फील्ड द वेलोसिटी इट बिकम्स इक्वल टू जीरो, इट्स वेलोसिटी वैनिशेस. बट जब आप वेलोसिटी दोगे आप इनिशियली ही एस्केप से भी ज्यादा, तो एक तो ये ग्रेविटेशनल फील्ड को क्रॉस करेगा और वहां पे इसके पास एक वेलोसिटी बचेगी जिसको हम बोलते हैं बेटा इंटरस्टिशियल वेलोसिटी. और एक्सप्रेशन याद रखें, इसको नोट डाउन करें, जो वहां पे वेलोसिटी आप बचेगी ग्रेविटेशनल पुल से बाहर आने के बाद जो वेलोसिटी बचेगी इंटरस्टिशियल, वो एक डायरेक्ट फॉर्मूला से आप दे सकते हो. इट इज वी जो आप वेलोसिटी दे रहे हो स्क्वायर माइनस वी एस्केप स्क्वायर. ये बड़ा एक डायरेक्ट फॉर्मूला, एक गोल्डन रिलेशन है कि अब जो वेलोसिटी बचेगी इनफिनिटी पे वो नॉन जीरो होगी. जब आप 11.2 एग्जैक्ट देते हो सरफेस आप अर्थ पे, इनफिनिटी पे जीरो होती है, लेकिन आपने उससे ज्यादा दी इनफिनिटी पे आप जीरो नहीं होगी, कुछ बची होगी वेलोसिटी, वो वेलोसिटी कहलाती है इंटरस्टिशियल, वो इसके बराबर होती है. दिस द डायरेक्ट फॉर्मूला, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, राइट. सो बेटा गिवन इट इज 22.4, तो 22.4 का स्क्वायर माइनस एस्केप 11.2 का स्क्वायर. तो बेटा जैसे ही आप ये सॉल्व करोगे और आपका जो आंसर है वो आ जाएगा 11.2 रूट 3 किलोमीटर पर सेकेंड, यानी इंटरस्टिशियल का आ जाएगा 11.2 रूट 3 किलोमीटर पर सेकेंड. तो बेटा ये बहुत ही आसान और ये बिल्कुल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इसको नोट डाउन करके रखिएगा. तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मैं ये बता दूं, जैसे ये अर्थ की सरफेस है, यहां से आपने बॉडी थ्रो की, अगर आप 11.2 देते हैं तो ग्रेविटेशनल पुल से जैसे ही बॉडी बाहर आती है वहां पे इसकी वेलोसिटी जीरो होती है, लेकिन आपकी वेलोसिटी अगर यहां पे ज्यादा है तो यहां जीरो नहीं होगी, अगर यहां पे आपकी वेलोसिटी 11.2 से ज्यादा होगी. 11.2 इज द मिनिमम वेलोसिटी, बस फील्ड को बाहर आना चाहिए, तो वहां पे इमीडिएटली जीरो हो जाती है, उससे ज्यादा दोगे तो बचेगी. इफ आर इज द रेडियस ऑफ अर्थ एंड जी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ, then the mean density of the earth will be, देखिए acceleration due to gravity हम सब जानते हैं gm by r square. इसने कहा कि density, mean density of earth बताइए, लेकिन mean density of earth आप देख सकते हैं इसने लिखा in terms of small g, ठीक है. देखिए ये जो mass है यहाँ पे इसको लिखूंगा मैं in terms of volume, तो कैसे लिख दूं, it is 4 by 3 pi r cube multiplied by d, the mean density जो मुझे चाहिए in terms of acceleration due to gravity on the surface of earth, so this is the best way. R square और यहाँ पे square कटेगा तो एक R बचेगा. अब D बताइए किसके बराबर मिला, 3G ऊपर आएगा divided by 4 pi R और साथ में G नीचे, वो बचेगा बेटा mean density. तो the best option is 3G divided by 4 pi G R. I think option number 3 is 100% करेक्ट. तो बहुत आसान, g gm by r square होता है, लेकिन आपको मीन डेंसिटी चाहिए, तो बेटा मास ऑफ अर्थ को वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, और डेंसिटी इज द आंसर. बॉडी ऑफ मास 60 kg एक्सपीरियंस ग्रेविटेशनल फोर्स 3 न्यूटन व्हेन प्लेस्ड एट अ पर्टिकुलर पॉइंट, द मैग्नीट्यूड ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी एट दैट पॉइंट इज, देखिए बेटा बहुत आसान है, बॉडी का मास देकर है 60 kg, राइट, 60 kg ग्रेविटेशनल फोर्स इस पे जो लग रहा है यानी एफ देकर है 3 न्यूटन है व्हेन प्लेस्ड एट अ पर्टिकुलर पॉइंट, आपको वहां पे उसी जगह पे बतानी है ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी, मतलब ई बताना है, फोर्स बाय मास होता है, ई होता है बेटा फोर्स बाय मास, फोर्स कितना लग रहा है 3 न्यूटन, डिवाइड किससे करेंगे 60 से, तो बेटा ये तो 1/20 आया, 1/20 0.05 होता है, तो आप देख लीजिए व्हिच इज द करेक्ट आंसर, आई थिंक ऑप्शन नंबर 2 इज करेक्ट, 1 divided by 20 is 0.05, so ये मेरा आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी फोर्स बाय मास होता है, राइट. इसी को आप एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी कहते हैं, तो ये वन एंड द सेम थिंग है, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी को ही हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहते हैं.
चेरी, टू प्लेनेट्स आर इन अ सर्कुलर ऑर्बिट ऑफ रेडियस आर एंड फोर आर, मतलब रेडियस ही देकर, एक की रेडियस है आर और दूसरे की रेडियस है फोर आर, एक की रेडियस है आर, ये दो प्लेनेट्स हैं। होप कि आपके सामने पेपर होगा, ठीक है, आप वहां से ये देख रहे होंगे, दो मासेस हैं, ए बाहर वाला जा रहा है फ्रॉम द सेंटर एट अ डिस्टेंस ऑफ 4 आर, मतलब उसकी रेडियस है 4 आर, और दूसरे की रेडियस जिस सर्कुलर ऑर्बिट में वो चल रहा है दैट्स आर। क्या चाहता है, इफ द पीरियड सॉरी एट अ स्पेसिफिक टाइम टू प्लेनेट्स एंड द स्टार आर इन द स्ट्रेट लाइन, देखिए किसी टाइम पे स्टार, बीच में स्टार है और ये दो प्लेनेट्स एक ही लाइन के ऊपर है, ठीक है, then the star and planets will be again in straight line after a minimum time. कहता है किस टाइम के बाद ये फिर से आएंगे एक ही स्ट्रेट लाइन में। देखिए बेटा स्ट्रेट लाइन का मतलब ये है, जैसे ये अभी पार्टिकल यहां पे, जब ये घूमेगा एक सर्कल बनाएगा वो होगा इसका कंप्लीट साइकिल, और जो टाइम लगेगा वो होता है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, टी स्क्वायर रादर, टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, ये किस बंदे ने कहा था, केपलर ने। और हम जानते हैं बेटा जब ये भी अपना ऑर्बिट कंप्लीट करेगा, ये भी अपना ऑर्बिट का कंप्लीट करेगा, तो बेटा दे वुड बी इन अ स्ट्रेट लाइन। जब दोनों अपने ऑर्बिट्स कंप्लीट करेंगे, एक क्लोज्ड ऑर्बिट कंप्लीट करेंगे, सो तब एक पॉसिबिलिटी बनेगी कि ये फिर से एक स्ट्रेट लाइन पे होंगे। तो टाइम स्क्वायर, टाइम पीरियड स्क्वायर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब। बेटा इसके सहारे जो है हम इसको सॉल्व करने जा रहे हैं, पहले का टाइम है बेटा टी, ठीक है, मुझे दूसरे का टाइम पीरियड, इफ द पीरियड ऑफ द टाइम पीरियड ऑफ द क्लोजेस्ट प्लेनेट इज टी, देन द टाइम पीरियड, देन दे विल बी इन द स्ट्रेट अगेन इन अ, दैट मींस आफ्टर व्हाट टाइम दे वुड बी अगेन ऑन अ स्ट्रेट लाइन। तो मैं यही कह रहा हूं कि पहले ने अगर सर्कल कंप्लीट कर दिया आफ्टर टाइम टी, एक सर्कल कंप्लीट कर दिया, उस टाइम पे अगर दूसरे प्लेनेट को भी स्ट्रेट लाइन पे आना है तो उसका भी जो है चक्कर कंप्लीट हो जाना चाहिए, उसका टाइम पीरियड लेट अस सपोज टी डैश स्क्वायर, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल उसके रेडियस के क्यूब के, ठीक है। अब ध्यान से देखिए उसका रेडियस है 4 आर, पहले का है आर, तो बेटा यहां पे मैं लिख दूं पहले की रेडियस है आर, सो इट इज आर क्यूब, दूसरे का टाइम पीरियड टी डैश स्क्वायर और उसका रेडियस है 4 आर, 4 आर का क्यूब, सिंपली डिवाइड मारिए टी स्क्वायर बाई टी डैश स्क्वायर, टी डैश बाई टी डैश स्क्वायर का होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर क्यूब कैंसिल 1/4 का क्यूब, 1/4 का क्यूब। यहां पे मैं क्या कर सकता हूं, स्क्वायर इधर लाइए तो आपका मिल जाएगा यहां पे 1/4 रेज पावर 3/2, यहां पे आ जाएगा 1/ टी बाई टी डैश। अब मुझे टी डैश चाहिए बेटा, टी डैश इधर लाओ ये इधर जाएगा, तो मुझे आंसर मिलेगा टी डैश इज इक्वल टू टी इन टू 4 और पावर उल्टे हो जाएंगे 2/3। अब यहां पे जो है पावर, आई थिंक एक सेकेंड, ये हो जाएगा हमारा, देखिए 4 का अगर मैं निकालूं बेटा, 4 का निकालता हूं स्क्वायर, 4 4 16, 16 का क्यूब रूट कितना आएगा, वन सेकेंड, इफ आई नॉट डन सम मिस्टेक, एक सेकंड, मोस्ट प्रोबेबली एक सेकंड, टी स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, पहले का है आर और दूसरे का है बेटा 4 आर, 4 आर क्यूब, तो टी बाई टी डैश यहां तो तक तो सही, आर क्यूब कटेगा ए क्यूब आएगा, तो अगर मैं रेसिप्रोकेट इसका कर देता हूं यहां पे, कैन आई राइट टी डैश अपॉन टी, टी डैश अपॉन टी इज इक्वल टू 4, लेकिन पावर उल्टे हो जाएंगे 2/3 हो जाएगा बेटा, 2/3, तो यहां पे 4 का जो स्क्वायर है दैट वुड बी 4 4 16, 16 का क्यूब रूट जो है 16 का क्यूब रूट, लेकिन मुझे तो टी डैश चाहिए, तो टी इंटू टी डैश इज इक्वल टू 16 का क्यूब रूट, ठीक है, का क्यूब रूट इंटू टी, इस हिसाब से आंसर क्या आएगा हमारा, 4 2 8, यहां पे हमसे कहां पे गलती हो रही है, जस्ट वेट होल्ड एक सेकंड, टी डैश टी स्क्वायर डायरेक्ट आर क्यूब, पहले की रेडियस क्या है और रेडियस ये, ठीक है स्ट्रेट लाइन, और यहाँ एक सेकेंड सॉल्व फ्रॉम हियर, कहाँ पे कैलकुलेशन में गड़बड़ हो रहा है, आई एम गेटिंग इट, जस्ट वेट, सर के रेडियस ऑफ, हाँ ये तो विद रेस्पेक्ट ये है, यहाँ तक तो सही जा रहा है,
एक सेकेंड, सर्कुलर एट अ स्पेसिफिक टाइम द टू प्लैनेट्स एंड स्टार स्ट्रेट इफ द पेंड इफ द पीरियड ऑफ द क्लोजेस्ट पेंडुलम इज टी, तो टी स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, और फार्दर वाला जो है उसका मैं रखता हूँ टी डैश विल बी अगेन टी डैश स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर, दैट इज 4 आर उसका क्यूब, तो डिवाइड मारेंगे यहाँ पे टी अपॉन टी डैश का होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर क्यूब, आर क्यूब कटेगा 1/4, 1/4 का क्यूब ये मुझे मिल रहा है, ठीक है। तो स्क्वायर इधर लाइए तो बन जाएगा 3/2, 1/4 4 रेज पावर 3/2, अगर मैं इसका स्क्वायर रूट लेता हूँ वो तो 2 बनेगा, तो यहाँ पे गलती थी, देखा। थोड़ा जल्दी जब लिखते हैं बेटा तो थोड़ा सा मैथमेटिकल एरर आ जाता है कभी कभार। देखिए स्क्वायर रूट ले लीजिए 4 का, सो वो आ जाएगा 2, 2 का क्यूब ले लीजिए वो आ जाएगा 8, तो आएगा बेटा 1/8, तो मुझे तो टी डैश चाहिए, टी डैश उधर ले लीजिए 8 टाइम्स ऑफ टी, टी डैश इज इक्वल टू 8 टाइम्स ऑफ टी, दिस इज द करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर 4 इज करेक्ट, ठीक है। तो थोड़ा सा शफल करने में गलती हो गई थी, दैट्स इट, बाकी मैथमेटिकली वी आर करेक्ट। इन अ ग्रेविटेशनल फील्ड द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज गिवन बाय, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल दे करें द ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी एट द पॉइंट इज, मतलब वी दे करें ई निकालना है, हमें पता है द रिलेशन इज ई इज इक्वल टू माइनस डी वी बाई, जो वेरिएबल है यहाँ पे एक वेरिएबल है तो सिंपल डिफरेंशिएशन डी बाई डी एक्स, अगर ये वी डिपेंडेंट होता दो या दो से ज्यादा वेरिएबल्स पे तो हम बेटा पार्शियल डेराइवेशन या डिफरेंशिएशन यूज करते हैं, राइट। तो बेटा अभी तो एक ही वेरिएबल है तो बेटा माइनस डी बाई डी एक्स और वी दे करें माइनस के अपॉन एक्स, माइनस बाहर जाएगा तो प्लस बनेगा, के भी बाहर जाएगा, एक्स का पावर 1 है ऊपर लाइए माइनस 1 बन जाएगा, तो मुझे मिलेगा फिलहाल के डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स रेज पावर माइनस 1, एक्स रेज पावर माइनस 1 की डिफरेंशिएशन माइनस 1, एक्स रेज पावर माइनस 2, एक्स रेज पावर माइनस 2 वो बन जाएगा एक्स स्क्वायर, तो मुझे आंसर मिलेगा माइनस, जो यहां से माइनस बाहर आएगा माइनस के अपॉन एक्स स्क्वायर, ये मुझे मिल गया बेटा ई। लेकिन मुझे कोऑर्डिनेट्स देकर है, किस कोऑर्डिनेट पे, 2, 0, 3, इन दो कोऑर्डिनेट से कोई मतलब नहीं है, खाली एक्स है, एक्स डालो 2, 2 टू 4, आंसर इज माइनस के अपॉन 4 विच इज ऑप्शन नंबर 3, राइट। तो बहुत आसान, यू मस्ट रिमेंबर द रिलेशन बिटवीन ई एंड वी। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, द हाइट एट विच द वेट ऑफ द बॉडी बिकम्स 1/16th इट्स वेट ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ, देखिए बेटा आपको वो जगह बतानी एट व्हाट हाइट, किस हाइट पे बॉडी का वजन 1/16 ऑफ द वेट जो कि सरफेस ऑफ अर्थ पे होगा, आपको हाइट बतानी है। मान लीजिए अर्थ की सरफेस है और यहां पे वो बॉडी है, और लेट अस सपोज इसकी हाइट है h एंड रेडियस ऑफ अर्थ इज r e, राइट, मुझे ये h निकालना है, वहां पे इसका जो वजन होना चाहिए वो होना चाहिए 1/16 जितना कि वजन है ऑन द सरफेस, सो वेट एट हाइट h वुड बी वन, मस्ट बी 1/16 वेट एट द सरफेस। मुझे एक चीज बताइए, वेट किसी हाइट h पे होता ही क्या है, वजन क्या होता है, द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द अर्थ एट दैट प्लेस, तो द ग्रेविटेशनल फोर्स एट दैट प्लेस किसके बराबर होगा, मास ऑफ अर्थ, मास ऑफ द बॉडी डिवाइडेड बाय रेडियस ऑफ अर्थ प्लस एच का होल स्क्वायर, मैंने फोर्स निकाला, ये बॉडी सरफेस ऑफ अर्थ से एच ऊपर है, रेडियस ऑफ अर्थ आ रही है, तो इसकी हाइट क्या हुई, आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर, यही तो है बड़ा इसका, इसकी ना हाइट जो है, वेट तो हो गया, ग्रेविटेशनल फोर्स जो इस जगह पे है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए बड़ा, अच्छा मुझे निकालना है एच, राइट, जी एम ई एम डिवाइडेड बाई दिस मच, ठीक है, एक सेकेंड, यहां तक सही है, तो मुझे बताना है कि इसका किस हाइट पे, तो मुझे h चाहिए, एक सेकेंड, जी एम ई एम, देखिए मैं यहां पे एक चीज कर सकता हूं, वेट ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ क्या होता है, पहले वो देख लीजिए आप, वेट ऑन द सरफेस होगा जी एम ई एम डिवाइडेड बाय आर ई का स्क्वायर, ये होगा बेटा वेट ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ, ठीक है। तो मुझे बताइए जी एम ई एम के बदले में क्या लिख सकता हूं, जी एम ई एम के बदले में लिख सकता हूं वेट ऑन द सरफेस मल्टीप्लाइड बाय आर ई स्क्वायर, तो बताइए बेटा यहां पे मैं रिप्लेस कर सकता हूं जी एम ई एम के बदले वेट ऑन द सरफेस मल्टीप्लाइड बाय आर ई स्क्वायर, आई कैन राइट इट लाइक दिस, डिवाइडेड बाय आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर,
तो मैंने जी एम ई एम का वैल्यू निकाल दिया, ए वेट ऑन द हाइट एच। अब देखिए बेटा हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व, वेट एट हाइट एच वो तो बेटा 1/16 वेट एट द सरफेस, तो बेटा वेट एट सरफेस कैंसिल, 1/16 बचा, तो मेरा जो आंसर है वो कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। यहां पे मैं लिख देता हूं, जस्ट आई विल डिलीट दिस मच, थोड़ी सी स्पेस बनाते हैं यहाँ पे। देखिए वेट एट द सरफेस ऑफ अर्थ खुद कह रहा है एट हाइट एच 1/16 वेट एट द सरफेस हो जाना चाहिए, वेट एट द सरफेस आर ई डिवाइडेड बाई आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। इन इन दोनों टर्म्स का मैं कॉमन स्क्वायर ले लेता हूँ क्योंकि आर ई स्क्वायर और ये भी स्क्वायर है, सरफेस सरफेस कटेगा, स्क्वायर इधर लाइए तो स्क्वायर रूट ऑफ 16 कितना हुआ 1/4, इसका स्क्वायर रूट चढ़ेगा, बन गया आर ई डिवाइडेड बाई आर ई प्लस एच। और बेटा यहाँ पे सॉल्व करने पे क्या मिलेगा, आर प्लस एच इधर 4RE, इधर RE उधर ले जाएंगे 3RE, तो H मिला यहाँ पे 3RE, यही तो चाहिए था। तो बेटा आंसर इज 3 रेडियस ऑफ, तो बहुत आसान है। देखिए मैंने क्या किया, वेट एट द सरफेस जी एम ई एम डिवाइड बाई आर ई स्क्वायर, जी एम ई एम का वैल्यू जो है, जी एम ई एम का वैल्यू वो है बेटा वेट ऑन द सरफेस इंटू आर ई स्क्वायर, वो मैंने यहां पे रिप्लेस कर दिया। देन हाइट पे जो वेट था दैट वाज 1/16 एट द सरफेस कैंसिल हुआ एंड आई जस्ट सॉल्व इट एंड दैट्स इट। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन। चलिए आप इसको उस फॉर्मुला से भी कर सकते हैं, ग्रेविटेशन एट सम हाइट जी डैश एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जी डैश इज इक्वल जी सरफेस इंटू आर ई डिवाइड बाई आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर, एम से मल्टीप्लाई करिए हो गया। यानी आई कैन शो अनदर मेथड टू द सेम क्वेश्चन, अनदर मेथड टू द सेम क्वेश्चन इज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट सम हाइट इज इक्वल टू एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन द सरफेस मल्टीप्लाइड बाई आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाई मास। तो यहां पे भी आप सॉल्व कर सकते हैं, देखिए किस तरीके से मैं बताता हूं, एम जी डैश हुआ वहां पे जो वेट है, एम जी एस क्या हुआ जो बड़े सरफेस पे वेट है, और खुद कह रहा है यहां पे जो वेट है बेटा दैट्स 1/16 ऑफ दिस, 1/16 ऑफ दिस, तो बेटा एम जी डैश एम जी डैश कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आर ई डिवाइडेड बाई आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। बेटा आप आ गए उसी स्टेप पे जो हमने यहां 1/16 इज इक्वल टू आर ई, आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। तो दो मेथड्स मैंने डिस्कस किए इस क्वेश्चन के, आपको जो पसंद आप वही कर लीजिए, ठीक है, या तो फोर्स जो वेट होता है वो फोर्स होता है, या तो बेटा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मास से मल्टीप्लाई करिए। तो बेटा दैट मींस किसी तरीके से आपको कंक्लूजन तक आना है, दैट्स इट। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, द एस्केप वेलोसिटी फ्रॉम द अर्थ सरफेस इज वी, द एस्केप वेलोसिटी फ्रॉम द सरफेस ऑफ अनदर प्लेनेट Having a radius 4 times that of Earth and same mass density. देखिए escape velocity आपको पता है बेटा होता है असल में 2gm divided by r radius है ना, लेकिन बेटा यहाँ पे density के बारे में लिखा है तो 4/3 pi r cube multiplied by d, एक r कटेगा यहाँ पे, ठीक है, एक r कटेगा, तो अभी तक escape velocity मुझे मिला 2g 4 pi r square into d, और नीचे तो कैंसिल हुआ और बचा 3। एसके वेलोसिटी यहां पे मैं देख सकता हूं, आप सिर्फ दो चीजें चेंज कर रहे हो, रेडियस और डेंसिटी भी सेम रख रहे हो, आप सिर्फ रेडियस चेंज कर रहे हो, ठीक है। देखिए अर्थ की सरफेस पे एसके वेलोसिटी वी है, आपको उस प्लेनेट पे बतानी है एसके वेलोसिटी कितनी जिसकी रेडियस 4 गुना है अर्थ की, तो डेंसिटी तो सेम है, तो दैट मीन्स 2 कांस्टेंट 3 कांस्टेंट जी कांस्टेंट 4 कांस्टेंट पाई कांस्टेंट, दो प्लेनेट्स की बात करो, डेंसिटी बी कह रहा है खुद ही कांस्टेंट, एसके वेलोसिटी फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर, लेकिन ऊपर रूट है तो कैंसिल होगा, तो एस्केप वेलोसिटी इज प्रोपोर्शनल टू रेडियस, इज प्रोपोर्शनल टू रेडियस। तो बेटा मैं कहूंगा अर्थ की रेडियस आर ही है और उस प्लेनेट की वेलोसिटी एस्केप वेलोसिटी उस प्लेनेट पे वो बराबर होगी, वहां पे जो रेडियस है वो 4 टाइम्स ऑफ रेडियस ऑफ अर्थ है, आर आर कैंसिल हो गया बेटा, वी ई बाई वी पी इज इक्वल टू 1/4, तो बेटा वी पी इज 4 टाइम्स ऑफ वी ई, VP is 4 times of escape velocity on Earth. So the answer is 4 times escape velocity on Earth. तो बड़ा बहुत ही आसान, देखिए किस तरीके से मैंने खत्म किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, a particle of mass m is thrown upwards from the surface of Earth with velocity u. Surface of Earth से आपने एक particle को throw किया with velocity u. The mass radius of the Earth are respectively m r. G is the gravitational constant. G is the acceleration due to gravity on the surface of Earth. The minimum value of u, कम से कम वो value u, so that the particle does not return back to the earth. देखिए फिर से वही बात, कम से कम value
जो बेटा आप वेलोसिटी दे सकते हो ताकि पार्टिकल लौट के ना आए। तो मतलब लौट के कब आएगा, कब नहीं आएगा, जब ग्रेविटॉन पुल से बाहर जाए। अगर बात यह है कि सिर्फ बाहर जाना चाहिए तो आपको देनी चाहिए एस्केप वेलोसिटी। अगर बात यह है कि नहीं वहां से और आगे मूव करना चाहिए पुल से बाहर, फिर तो आपकी गिवन वेलोसिटी होनी चाहिए ज्यादा एस्केप से। लेकिन अभी आपको सिर्फ वापस आने से रोकना है तो पुल से बाहर चले जाइए और उस वेलोसिटी को एस्केप वेलोसिटी कहते हैं, रूट ऑफ 2gm/r। सो बेटा जो कि डायरेक्टली आपको वेलोसिटी यहां पे दिख रही है रूट ऑफ 2gm/r। तो बहुत ही आसान। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्लेनेट मूविंग अलोंग एन इलिप्टिकल ऑर्बिट इज क्लोजेस्ट टू द सन एट अ डिस्टेंस ऑफ r1 एंड फारदेस्ट अवे एट अ डिस्टेंस ऑफ r2। देखिए मान लीजिए ये सन है, आपको पता है जो प्लेनेट्स होते हैं वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में जाते हैं, ठीक है। तो एक इलिप्स बना देता हूं मैं यहां पे, इलिप्टिकल ऑर्बिट। और अब प्लेनेट एक है बेटा, एक बार वो बिल्कुल सन के नजदीक है और दूसरी बार जब वो इस इलिप्टिकल ऑर्बिट में जा रहा है तो बहुत दूर है। प्लेनेट अलोंग द इलिप्टिक क्लोजेस्ट टू द सन एट अ डिस्टेंस ऑफ, जब क्लोजेस्ट है तब r1 डिस्टेंस दूर है, जब फारदेस्ट है तब r2 डिस्टेंस दूर है, ठीक है। एंड फारदेस्ट अवे एट अ डिस्टेंस इफ v1 एंड v2 आर द लीनियर वेलोसिटीज एट दिस पोजिशंस। यहां पे वेलोसिटी है v1 और यहां पे लीनियर वेलोसिटी है बड़ा v2। क्या कह रहा है, देन द रेशियो ऑफ v1/v2 इज, आपको v1/v2 का रेशियो निकालना। प्लेनेट घूम रहा है सन के अराउंड, एक स्टार के अराउंड इलिप्टिकल ऑर्बिट में, नजदीक वाली डिस्टेंस r1 वहां पे वेलोसिटी v1, दूर वाली जगह r2 वहां पे वेलोसिटी v2, आपको निकालना v1/v2। आपको बता बेटे प्लेनेटरी मोशन में लीनियर मोमेंटम इज नॉट कंजर्व्ड बट एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व्ड। इन प्लेनेटरी मोशन एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व्ड बिकॉज एक्सटर्नल टॉर्क इज जीरो। तो याद रखिए बेटा एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड। बताइए यहां पे इसकी एंगुलर मोमेंटम एम वी वन आर वन, बताइए वहां पे एंगुलर मोमेंटम एम वी टू आर टू, बट जितनी एंगुलर मोमेंटम वहां पे उतनी यहां पे। सो एंगुलर मोमेंटम तो कॉन्स्टेंट है, एम एम कटेगा, वी वन बाई वी टू डायरेक्टली मिल गया आर टू बाई आर वन, वी वन बाई वी टू इज इक्वल आर टू बाई आर वन, आर टू बाई आर वन विच इज ऑप्शन नंबर फर्स्ट, दिस इज माई आंसर। तो प्लेनेटरी मोशन में क्या रहता है, एंगुलर मोमेंटम कॉन्स्टेंट रहता है, क्यों, एक्सटर्नल टॉर्क जीरो, एक्सटर्नल टॉर्क जीरो। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। इनफाइनाइट नंबर ऑफ बॉडीज ईच ऑफ मास एम 2 kg आर सिचुएटेड ऑन एक्स एक्सिस। बेटा एक्स एक्सिस पे इनफिनाइट मासेस है, कहां कहां दूर है, मान लीजिए एक्स इज इक्वल 0 यहां पे 1 मीटर पे ए है, 2 मीटर अवे पे है, 8 मीटर नहीं 4 मीटर अवे है, 8 मीटर दूर है, और इनफिनाइट जो है बेटा मासेस इस तरीके से अरेंज्ड है, हर एक जो पार्टिकल है उसका मास है 2m कि 2 kg, सॉरी 2 kg, यहां पे भी 2 kg है, यहां पे भी 2 kg है। तो इस तरीके से इनफिनाइट मासेस इन डिस्टेंसेस पे सिचुएटेड, निकालना क्या है, द रिजल्टिंग ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ड्यू टू दिस सिस्टम एट द ओरिजिन विल बी, इस जगह पे आपको वी निकालना। देखिए बेटा वी निकालने का बहुत आसान तरीका, वी इज अ स्केलर क्वांटिटी, तो बेटा एडअप होगा, पोटेंशियल होता है पॉइंट मास की वजह से माइनस जी एम बाई आर, माइनस जी एम बाई आर होता है बेटा पोटेंशियल, ठीक है। यहां पे थोड़ा सॉरी बेटा थोड़ा सा यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिकल इशू है, सॉरी। तो चलिए पोटेंशियल एक पॉइंट मास की वजह से होता है बेटा जी एम बाई आर, इफ यू रिमेम्बर जी एम बाई आर, तो माइनस जी एम बाई आर, सॉरी ग्रेविटी माइनस जी एम बाई आर। बताइए इसका पोटेंशियल कितना होगा, माइनस जी एम बाई आर, तो बेटा आर के बदले 1 आएगा, इसके बदले कितना आएगा 2, इसके बदले 4, एंड इट विल गो लाइक दैट। लेकिन सब में, सब पोटेंशियल में आपको ऐड करना है माइनस माइनस जी एम बाई आर, आपको ऐड करना है क्योंकि स्केलर है। कॉमन क्या निकलेगा, कम से कम में माइनस जी एम तो कॉमन निकाल सकता हूं, माइनस जी एम को कॉमन निकाला। अब बताइए पहले में आर कितना है, सो दैट इज 1, दूसरे में आर कितना है, दैट इज 2, तीसरे में आर कितना है 1/4, और फिर आएगा 1/8 एंड सो ऑन अप टू इंफिनिटी। ये ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन की सीरीज बन गई बेटा, जीपी सीरीज क्यों बन गई, क्योंकि कॉमन रेशियो सेम है, 1/2 डिवाइडेड बाय 1/1 1/2 ही होता है, 1/4 डिवाइडेड बाय 1/2 1/2 ही होता है, 1/8 डिवाइडेड बाय 1/4 कॉमन रेशियो 1/2 है यहां पे। सो अगर कॉमन रेशियो सेम रहेगा कंजेक्टिव टर्म्स में जो कि यहां पे 1/2 है, कॉमन रेशियो इज 1/2 इन दिस केस,
दिस इज द ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन. ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में अगर इनफिनाइट नंबर्स होंगे उनका सम किसके बराबर होता है, ए डिवाइडेड बाय 1 माइनस आर. ए होता है बेटा, मैं ऐड करता हूं स्लाइड. सो सम ऑफ इनफिनाइट टर्म्स इन ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन इज इक्वल टू ए अपॉन 1 माइनस आर. आर इज द कॉमन रेशियो. ए इज द फर्स्ट टर्म ऑफ द सीरीज. इन दिस केस द फर्स्ट टर्म इज 1, 1 अपॉन 1 इट इज 1. कॉमन रेशियो इज 1 बाई 2. 1 माइनस कॉमन रेशियो इज 1 बाई 2. 1 माइनस 1 बाई 2 1 बाई 2. तो इसका आंसर आया 2. मतलब इतना जो ये है, ये जो ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन की सीरीज है, इसका आंसर आया बेटा 2 अभी तक. और बाहर क्या है बेटा, माइनस जी एम. तो बेटा आंसर आया माइनस 2 जी एम. लेकिन मास कितना है बेटा हर एक बॉडी का, 2 के जी है. तो बेटा 2 टू 4 हुआ, तो माइनस 4 इज द आंसर. माइनस 4 जी, एम के बदले 2 आया, -4 जी. सो ऑप्शन नंबर 4 इज 100% करेक्ट, -4 जी. इस ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन का वैल्यू आया 2, और इस मास का वैल्यू है बेटा 2, 2 टू 4 हुआ, आंसर इज -4 जी. तो ये था आपका क्वेश्चन, राइट. चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे. अ बॉडी ऑफ मास एम इज टेकन फ्रॉम द अर्थ सरफेस टू द हाइट इक्वल टू ट्वाइस the radius from the sun, the change in the potential energy of the body will be. देखिए बेटा, एक बॉडी को आपने सरफेस ऑफ अर्थ से कितना ऊपर चढ़ाया, मास m है, आपको इसको चढ़ाना है फ्रॉम द अर्थ सरफेस टू अ हाइट h. कितनी है बेटा, ट्वाइस द रेडियस ऑफ अर्थ, ट्वाइस द रेडियस ऑफ द अर्थ. आपको बताना है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी. देखिए आप जानते हैं बेटा चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, कुछ लोग याद रखते हैं एम जी एच होता है. ये सही भी है और गलत भी है. ये सही तब है जब हाइट इन्वॉल्वड नेग्लिजिबल हो, ये गलत तब है जब हाइट इन्वॉल्वड बहुत ज्यादा हो. अब देख सकते हैं रेडियस ऑफ अर्थ ट्वाइस रेडियस ऑफ हाइट बहुत ज्यादा है, तो बेटा ये गलत है. ये एक्सटेंशन है, ये खुद एक्सटेंशन है इस रिलेशन का. द चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी इज एम जी एच डिवाइडेड बाई 1 प्लस एच बाई आर ई. ये इस रिलेशन का एक्सटेंशन है. देखिए कैसे, व्हेन एच इज स्मॉल, व्हेन एच इज स्मॉल, सो बेटा एच स्मॉल है डिवाइड बाई रेडियस ऑफ अर्थ, ये नेग्लिजिबल आएगा, एम जी एच रह जाता है. दैट्स वाई. तो बेटा अभी तो बहुत हाइट है, तो बेटा वैल्यू डालिए एम जी, हाइट देना है ट्वाइस ऑफ रेडियस ऑफ अर्थ, twice of RE divided by 1 plus H के बदले twice of RE divided by RE. RE, RE cancel, 2 plus 1, 3, 2 by 3 MGRE, 2 by 3 MGRE is the answer to my question. बहुत आसान है बेटा, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने H के बदले 2 RE लिख दिया, RE, RE cancel हो गया. आपको आ रहा है समझ, 2 by 3 MGRE is the answer which is option number 2. चलिए बेटा, move to next question. The ratio, now the ratio of escape velocity at the earth ve to the escape velocity at the planet vp, whose radius and mean densities are twice that of earth. Humne abhi dekha tha escape velocity, jab maine mean density mein convert kiya, proportionality aayi thi, directly proportional to radius square, aur saath mein aa rahi thi beta density, lekin density ka power wahan pe 1 tha, right. Ab beta मैं सिर्फ सीधे वही जो है प्रोपोर्शनलिटी यूज करूंगा. उस क्वेश्चन में डेंसिटी बराबर थी, यहां पे लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट है, हूज रेडियस एंड मीन डेंसिटी आर ट्वाइस दैट ऑफ अर्थ. तो बेटा दैट मीन्स वीपी प्लेनेट का क्या होगा, तो प्रोपोर्शनलिटी डिवाइड करेंगे तो इक्वालिटी में कन्वर्ट होगा, रूट ऑफ उसकी रेडियस भी 2 गुना है, उसकी डेंसिटी भी 2 गुना है, 2 × 2 = 4 r, और डेंसिटी 2d. रेडियस तो ट्वाइस किया था लेकिन स्क्वायर होने की वजह से 4r स्क्वायर बनेगा. जैसे ही मैं डिवाइड कर दूंगा बेटा, r स्क्वायर dd कैंसिल, तो 1/8 बन जाएगा. 1/8 क्या हुआ, 1/2√2. तो ve / vp बना 1/2√2, असल में बनेगा 2 × 4 = 8, तो बेटा 2√2 होता है, vp बना 2√2 ve. तो रेशियो मुझे, लेकिन मुझे तो रेशियो चाहिए vp / ve, सो 1/2√2, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज करेक्ट. Next question, two spherical bodies of masses m and 5m and radii r and 2r are released in free space. देखिए एक बॉडी है, मास है m और इसकी रेडियस है r, एक और बॉडी है उसका मास है 5m और उसकी रेडियस है बेटा 2r, उसकी रेडियस है 2r, ठीक है. अच्छा, इनको हमने स्पेस में जो है रिलीज मतलब इनिशियल वेलोसिटी 0, फ्री स्पेस मतलब इन पे बाहर से कोई फोर्स नहीं आ रहा है. इनिशियल सेपरेशन बिटवीन दियर सेंटर्स इज, इनके सेंटर टू सेंटर जो डिस्टेंस है वो है बेटा 12 r, 12 r है वो, ठीक.
ठीक है, इफ दे आर अट्रैक्ट ईच अदर ड्यू टू द ग्रेविटेशनल फोर्स ओनली देन द डिस्टेंस कवर्ड बाय द स्मॉलर बॉडी बिफोर द कोल्यूजन इज, ये सेंटर ऑफ मास के साथ भी रिलेटेड है बेटा, ये तो मेन क्वेश्चन है रोटेशनल डायनेमिक्स का जो कि ग्रेविटेशन के साथ भी रिलेटेड है क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स है. आपको पता होना चाहिए कि अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है और इनिशियल वेलोसिटी जो है इन पार्टिकल्स की जीरो है और अंडर द म्यूचुअल ग्रेविटेशनल फोर्स ये नजदीक आ रहे हैं, एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी भी जीरो होगी. मतलब सेंटर ऑफ मास जहां पे पहले वहां पे बाद में भी, जब ये मूव करेंगे वो उधर उधर नहीं हिलेगा, यानी ये बॉडीज कोलाइड करेंगी एट सेंटर ऑफ मास. आई हैव डिस्कस्ड द सेम टाइप ऑफ न्यूमेरिकल इन द प्रीवियस यू कैन से डिस्कशन, जब रोटेशनल डायनेमिक्स का पेपर था. अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है और इनिशियल वेलोसिटी जीरो है और इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी भी जीरो ही आएगी, VCOM will be again zero. अगर VCOM zero बेटा जहां पे सेंटर ऑफ मास है वहीं रहेगा, तो जब ये नजदीक आएगा सिस्टम का सेंटर ऑफ मास जहां पे वहीं रहेगा, और ये बॉडीज कोलाइड करेंगे एट सेंटर ऑफ मास. बट यहां पे ट्विस्ट क्या है, ट्विस्ट क्या है, क्या आपको सच में लगता है कि इनके सेंटर ऑफ मासेस कोलाइड करेंगे? नहीं बेटा, क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि इसका जो सरफेस है इसकी रेडियस है आर और इसकी रेडियस है टू आर. जब ये टकराएंगे बेटा सेंटर ऑफ मासेस तो पीछे रह जाएंगे, सेंटर ऑफ मास पे टकराएंगे इनकी सरफेसेस, इनकी सरफेसेस टकराएंगे. मान लीजिए यहां पे टकरा गए तो इस छोटे वाले स्फीयर की सरफेस इस बड़े वाले सरफेस की सरफेस टकराएगी, जो सेंटर से वो तो दूर रह जाएंगे. How to solve this numerical then? तो कैसे हम इसको सॉल्व करें? देखिए मेरा मानना है इसको कन्वर्ट करिए पॉइंट मासेस में, पॉइंट मासेस में. सर पॉइंट मासेस में मतलब ऐसे m और 5m में कन्वर्ट करिए. इस क्वेश्चन को अच्छे से देख लीजिए, आपके दोनों चैप्टर्स का रिवीजन हो जाएगा. m और 5m में तो आपने स्फीयर्स के बदले पॉइंट मास ला दिए. लेकिन एक शॉर्टकट है यहां पे, करना क्या है, स्मार्टली आपको प्लेस करना है. इनके बीच में डिस्टेंस कितनी रखनी है, दैट्स इंपॉर्टेंट. देखिए बेटा जो आपने पॉइंट मासेस बना दिए इनको, वो पॉइंट मासेस कहां पे रखो, जहां पे टकराव होगा. टकराव कहां पे होगा, फ्रंट सरफेसेस का टकराव होगा. तो जो फ्रंट सरफेसेस के बीच में डिस्टेंस है वही इन दो के बीच में डिस्टेंस ले लीजिए. फ्रंट सरफेसेस के बीच में डिस्टेंस कितनी है, इज इट 12 आर? नो इट्स नॉट 12 आर. तो बेटा वो तो 12 आर तो सेंटर टू सेंटर है, यहां से आर कटेगा, यहां से 2 आर कटेगा, मतलब 3 आर कटेगा. यानी 3 जब आप इसमें काटोगे, 12 में से 3 काटोगे बेटा 9 बचेगा. बात समझ रहे? So, 9R की सेपरेशन पे रख दीजिए. फिर से मैं थोड़ा सा बता दूं, जब आपके पास नॉन पॉइंट मासेस हो, स्फीयर्स हो एंड अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ म्यूचुअल ग्रेविटेशनल फोर्स वो टकराए, तो पॉइंट तो वही है, दे विल कोलाइड एट द सेंटर ऑफ मास, क्योंकि इनकी इनिशियल वेलोसिटी इज जो सेंटर इनके इंडिविजुअल सेंटर ऑफ मासेस की थी वो तो जीरो थी, इनिशियली इनकी वेलोसिटी जीरो थी. तो बेटा UCOM is equal to इसका भी जीरो, UCOM इसका भी जीरो, तो VCOM भी जीरो पूरे सिस्टम का. तो टकराएंगे सेंटर ऑफ मास पे ही, मगर क्योंकि नॉन पॉइंट मासेस है इनकी सरफेसेस टकराएंगी. सो कन्वर्ट करो इनको पॉइंट मासेस में, कन्वर्ट करो इनको पॉइंट मास में, लेकिन उनके बीच में उतनी ही डिस्टेंस रखो जो कि डिस्टेंस होगी एक्चुअल में फ्रंट सरफेसेस के बीच में, क्योंकि टकराएंगे वही. That's 9R. अब इसको सॉल्व करेंगे. मान लीजिए इसने कहा, लेट सपोज यहां पे सेंटर ऑफ मास, इसने कहा छोटा मास कितना चला इससे पहले कि कोल्यूजन हो, बताइए सेंटर ऑफ मास यहां पे, लेट सपोज एट अ डिस्टेंस ऑफ x, एट अ डिस्टेंस ऑफ x मुझे x निकालना है, क्योंकि ये तो चलेगा ना सेंटर ऑफ मास तक ही, वहीं तो कोल्यूजन होना है, तो बेटा x निकालना है. तो बेटा आपको मैंने शॉर्टकट बता दिया रोटेशनल डायनेमिक्स में, दिस x वुड बी इक्वल टू अपोजिट मास, एंड अपोजिट मास कितना है 5m divided by total mass 5m plus m that is 6m multiplied with the total distance of separation that's 9r mm cancel ho jayega 3 2s are 6 3 3s are 9 3 5s are 15 15 divided by 2 7.5r must be the answer to my question. So the answer is option number 3. To beta यहां पे हमें समझ में आ गया, ये टकराएंगे सेंटर ऑफ मास पे टकराएंगे जहां पे इनका सेंटर ऑफ मास है, लेकिन नॉन पॉइंट मासेस थे बेटा ये, स्फीयर्स थे, तो इनका आप मास इनको कन्वर्ट करो पॉइंट मास में, लेकिन कहां पे रखो उनको, जो कि डिस्टेंस होगी इनके फ्रंट सरफेसेस में जो एक्चुअल में टकराएंगे वहां पे रखो उनको. That's it. चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे. एट व्हाट हाइट फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एंड द वैल्यू ऑफ जी वुड बी दिस एंड दिस रेस्पेक्टिवली. देखिए बेटा आपको वो जगह बतानी है जहां पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और जी इतना इतना होगा. ग्रेविटेशनल पोटेंशियल -5.4 into 10^7 इतना होना चाहिए, और वहां पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होना चाहिए.
और ये बात समझ बहुत आसान, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कितना होता है बेटा, माइनस जी एम डिवाइडेड बाय, मुझे हाइट निकालनी एट व्हाट हाइट, तो आर ई प्लस एच अर्थ, यहां पे वो पॉइंट है जहां पे पोटेंशियल इतना है, पोटेंशियल वहां पे कितना होगा, पोटेंशियल होगा माइनस जी एम ई डिवाइडेड बाई आर ई प्लस एच, और कितना होना चाहिए 5.4, 5.4 इंटू 10^7, ये है बेटा, ये कह रहा है ये पोटेंशियल वहां पे इतना होना चाहिए, तो जी एम ई डिवाइड बाई बन गई पहली इक्वेशन। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वहां पे कितनी होगी बेटा, वो होगी जी एम ई डिवाइडेड बाई आर ई प्लस एच का स्क्वायर, वो हो जाएगा बेटा कितना, 6। तो दो इक्वेशंस आपको बन गई बेटा, जी एम ई आर ई प्लस एच इसके इसके बराबर है, जी एम ई बाई आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर इसके बराबर है, माइनस लिखने की कोई जरूरत नहीं है यहां पे, ठीक है, क्यों अभी आपको समझ में आएगा। एक काम कर सकते हैं, जी एम ई का वैल्यू यहां से निकालिए, वो बनेगा आर ई प्लस एच मल्टीप्लाइड बाय दिस, उसको यहां पे डालिए, आपकी इक्वेशन ट्रांसफॉर्म हो जाएगी एक अननोन वेरिएबल में, दैट्स एच, एच को सॉल्व करिए दैट्स इट, क्योंकि आर ई इसने खुद दिया है 6400 किलोमीटर, और जब आप ये सॉल्व करेंगे इट विल कम 2600। फिर से एक क्लू बताता हूं करना क्या, जी एम ई का वैल्यू यहां से निकालो या यहां से निकालो, जी एम ई का वैल्यू वो बनेगा 6 इंटू आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर, उसको यहां डालो, या तो जी एम ई का वैल्यू यहां से निकालो आर ई प्लस एच इंटू दिस, जब आप यहां लाओगे जी एम ई का वैल्यू, जी एम ई का वैल्यू उसमें आर ई प्लस एच और एक कॉन्स्टेंट है, और आपको पता है बेटे अननोन सिर्फ एच ही रहेगा। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था, दो इक्वेशंस बनानी थी, जी एम ई का वैल्यू रिप्लेस करना था, एच के लिए सॉल्व करना था, और मैंने आप बता दिया सॉल्व करने के बाद क्या आंसर मिलेगा। इफ द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट द हाइट, एट अ हाइट 1 किलोमीटर अबोव द अर्थ इज सिमिलर टू ए डेप्थ डी द सरफेस ऑफ द अर्थ, देन देखिए बेटा क्या कह रहा है, कह रहा है अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हाइट 1 किलोमीटर ऊपर, 1 किलोमीटर ऊपर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का कुछ वैल्यू है, कहता अगर वो बराबर है जितना कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू है एट डेप्थ डी, अगर जी डैश 1 किलोमीटर ऊपर बराबर है जी डैश डी, तो आपको बताना है वो डेप्थ कितनी होगी, जहां पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उतनी होगी जितना कि 1 किलोमीटर ऊपर। बेटा ध्यान से सुनिए, पहले हाइट की हम बात करें, हाइट कितनी देकर है 1 किलोमीटर, सो ये रेडियस ऑफ अर्थ के कंपैरिजन में 6400 किलोमीटर बहुत कम है। इस टाइम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट हाइट, बेटा एक्सप्रेशन आएगा जी नॉट इंटू 1 माइनस 2h by re का एक्सप्रेशन लगेगा, इस टाइम नहीं लगेगा re डिवाइड बाय re प्लस h का होल स्क्वायर नहीं लगेगा, क्योंकि यहां पे हाइट बहुत ही स्मॉल है, तो ये तो हम 11th क्लास में भी पढ़ाते हैं, एंट्रेंस की तो बात ही नहीं है, व्हेन हाइट इन्वॉल्वड इज स्मॉल, हाइट h पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इतनी है। डेप्थ पे कितनी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है, उसमें तो कोई टेंशन है नहीं, वो तो सीधे होता है 1 माइनस d बाय re। अब इसने खुद कहा कि ये दो बराबर हो गए, ये दो बराबर हो गए, तो डी का वैल्यू बता दूं, तो बताइए बेटा क्या मैं करूं, बताइए, तो ऐड मैंने स्लाइड कर दिया, मैं लिखूंगा जी नॉट इनटू सिस्टम इज वर्किंग प्रॉपरली 1 माइनस 2h बाय आर ई इज इक्वल टू जी नॉट इनटू 1 माइनस d बाय re, डेप्थ पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और वहां पे, लेकिन हाइट तो इसने खुद दी थी 1 किलोमीटर, पहले हम इसको उड़ा दें, जी नॉट कैंसल, 1 और 1 भी कैंसल, माइनस और माइनस भी कैंसल, तो साफ साफ पता चल रहा है 2h by re is equal to d by re, यहां पे re भी उड़ा दीजिए, d is equal to 2h, h तो 1 किलोमीटर है, d is equal to 2 किलोमीटर, मतलब जब मेरी डेप्थ होगी फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ 2 किलोमीटर, वहां पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उतनी होगी जितनी कि 1 किलोमीटर ऊपर फ्रॉम द सरफेस ऑफ अर्थ, सो द ऑप्शन इज डी इज इक्वल टू 2 किलोमीटर। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। द काइनेटिक एनर्जी ऑफ प्लेनेट इन द इलिप्टिकल ऑर्बिट अराउंड द सन एट पोजिशन ए बी एंड सी आर दिस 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 रेस्पेक्टिवली, ए सी इज द मेजर एक्सिस एंड एस बी इज परपेंडिकुलर, ठीक है ठीक है, अच्छा एज शोन, आपको रिलेट करना है काइनेटिक एनर्जीज को, फिर से मैं बता दूं, एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व्ड, अच्छा एंगुलर मोमेंटम एम वी आर तीन टर्म्स है, मास तो चेंज हो नहीं रहा, अब अच्छा वी और आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल, वी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर, जितना आर कम होगा वेलोसिटी वहां पे ज्यादा होगी, सबसे आर यहां पे कम है, ए पे सबसे ज्यादा वेलोसिटी, बी थोड़ी सी आर ज्यादा है तो वेलोसिटी थोड़ी सी कम, सी सबसे दूर है वेलोसिटी सबसे कम, तो पता ये चला काइनेटिक एनर्जी ए पे ज्यादा, उसके बाद बी पे, उसके बाद सी पे, ऑप्शन नंबर 2 इज करेक्ट, सबसे जितना नजदीक होगा प्लेनेट वहां पे ज्यादा वेलोसिटी, वहां पे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी, ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट।
Next question. The time period of a geostationary satellite is 24 hours at a height of 6 RE. R is the radius of the Earth from the surface of Earth. The time period of another satellite whose radius is 2.5 RE from the surface of Earth would be. दो सैटेलाइट्स की बात हो रही है, लेकिन हमें उनकी रेडियस नहीं देकर है, हमें उनकी हाइट देकर है. हमें चाहिए बेटा उनकी रेडियस फ्रॉम द सेंटर ऑफ अर्थ. देखिए पहले का टाइम पीरियड है 24, तो मैं करूंगा टी स्क्वायर डायरेक्टली प्रश्न आर क्यू. पहले का टाइम पीरियड टी स्क्वायर है, हाइट है 6 आर ई फ्रॉम द सर्फेस ऑफ अर्थ, लेकिन मुझे तो बेटा आर चाहिए फ्रॉम द सेंटर. तो बेटा आएगा यहां पे प्रोपोर्शनलिटी, प्रोपोर्शनलिटी इक्वलिटी में कन्वर्ट करेंगे तो यहां पे बनेगा 6, इट इज 7 आर ई का क्यूब. तो बेटा टी स्क्वायर डायरेक्ट आर क्यूब डिवाइड बाय दूसरे का टाइम पीरियड मुझे नहीं पता, टी स्क्वायर टी डैश स्क्वायर लो और वो कितना ऊपर है 2.5 आर ई, उसको आर ई ऐड करो 3.5 आर ई का क्यूब. आई थिंक ये क्वेश्चन हमने पहले ही सॉल्व किया है, दिस द रिपीटिशन ऑफ दैट एंड द आंसर दैट वाज द क्वेश्चन नंबर 1 आई थिंक, जो कि यही था 3.5 आर ई, 2 ये कैंसिल करो और आंसर आएगा. तो ये तो हमने पहले ही किया, दिस इज द रिपीटिशन ऑफ द सेम क्वेश्चन. अ बॉडी वेज 200 न्यूटन ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ, हाउ मच इट वे हाफ वे डाउन द सेंटर ऑफ अर्थ. जब आप नीचे सर्फेस ऑफ अर्थ के आधे डिस्टेंस तक जाओगे वहां पे उसका वजन कितना होगा, जबकि उसका वजन सरफेस पे 100. बेटा यहां पे वो मैं टेक्निक यूज करूंगा, मैंने आप वैसे आपको दो मेथड्स दिखाए, एफ से भी निकाला जा सकता है, जी डैश, जी डैश एट सम डेप्थ इज इक्वल जी नॉट ऑन द सरफेस 1 माइनस डी बाई आर ई. डेप्थ के लिए रिलेशन है. अब एम से मल्टीप्लाई करो ऑन बोथ साइड्स, तो वेट हो गया. बता क्या रहा है कि वहां पे वेट बताओ कहां पे, हाफ वे डाउन द, हाफ ए मतलब आर ई बाई टू, जब आप नीचे जाओगे वहां पे वजन बताना, एम डी एम जी डैश बताना है. सरफेस ऑफ अर्थ पे 100 न्यूटन का वजन है, 200 न्यूटन का वजन है, सॉरी 200 न्यूटन का वजन है. 1 माइनस डेप्थ है आर ई बाई टू और नीचे आर ई, आर ई आर ई कैंसिल हो गया, 1 माइनस 1 बाई टू 1 बाई टू, 200 डिवाइडेड बाई 200, सो आंसर इज 100. सो पहला ऑप्शन करेक्ट है, 100 न्यूटन इज द आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे. A body weighs 72 newton on the surface of earth. What is the gravitational force on it at a height equal to half the radius? अब ये height कम नहीं है, ये height बहुत ज्यादा है. हमें बताना है what is the gravitational force, इस पे कितना gravitational force, मतलब वही वजन इसका कितना होगा, half कितनी height पे, at a height equal to half the radius of earth. तो बेटा हमें पता है gravitational force g dash g naught into h divided by r e, sorry यहां पे लिखूंगा मैं आर ई डिवाइडेड बाई आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर. ये बेटा है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट सम हाइट एच, ये हमें पता है व्हेन हाइट इनवॉल्वड इज लार्ज, इफ इट इज स्मॉल इन कंपैरिजन रेडियस ऑफ अर्थ देन यू नो 1 माइनस 2 एच बाई आर ई, वो लिखते हैं. अभी 72 न्यूटन ऑन द सर्फेस, बेटा एम से मल्टीप्लाई करेंगे 72 न्यूटन ऑन द सर्फेस, बताना है फोर्स, तो एम जी डैश वहां पे फोर्स बताना है कहां पे, कहां पे, व्हाट इज द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑन इट एट अ हाइट ऑफ इक्वल टू द हाफ ऑफ द रेडियस, एच इज आर ई बाई टू राइट, सो इट्स आर ई डिवाइडेड बाई आर ई प्लस आर ई बाई टू का होल स्क्वायर, इट इज 3 आर ई डिवाइडेड बाई टू, सो आर ई कटेगा 3 आर ई बाई टू, सो बनेगा 2 बाई 3 का होल स्क्वायर, सो आंसर इज 72 इंटू 2 बाई 3, 2 बाई 3 का होल स्क्वायर, 2 टू 4 3 3 9, सो बेटा 4 इंटू 72 288 डिवाइड बाय 9, 288 डिवाइड बाय 9, यहां पे आई थिंक 32 मस्ट बी द आंसर टू दिस क्वेश्चन, 288 डिवाइडेड बाय 9 आप कर दीजिए, आपको आंसर मिलेगा बेटा 32. तो मैंने कुछ ज्यादा किया नहीं, हाइट एच पे कितना होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आपके सामने, एम से मल्टीप्लाई किया, वेट मिला, वेट ही फोर्स होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स ही वेट होता है. तो बेटा आपको आंसर मिल गया. पार्टिकल ऑफ मास एम इज प्रोजेक्टेड विद वेलोसिटी वी के टाइम्स एस्केप वेलोसिटी, लेकिन क्या है ये के लेस देन 1, मतलब आप उसको प्रोजेक्ट कर रहे हो एस्केप वेलोसिटी से ज्यादा नहीं, एस्केप वेलोसिटी के बराबर भी नहीं, क्योंकि आपका के है लेस देन 1, समझिए कि आपकी वेलोसिटी है हाफ ऑफ एस्केप वेलोसिटी. तो बेटा क्या ये ग्रेविटेशनल पुल से बाहर जाएगा, नहीं, बॉडी कहां जाएगी, इट विल अटेन सम हाइट राइट, वही ये कह रहे हैं, फ्रॉम द सर्फेस ऑफ अर्थ द मैक्सिमम हाइट अबोव द सर्फेस रीच्ड बाय द पार्टिकल इज, आपको पता नहीं मैक्सिमम हाइट जो पार्टिकल अटेन करता है फ्रॉम द सर्फेस ऑफ अर्थ, ये डायरेक्ट एक जो क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में और
डायरेक्ट इन व्हाट सेंस, मतलब इसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, इट इज अ स्टैंडर्ड फॉर्मूला, और फॉर्मूला ये लगेगी इसको, आर के स्क्वायर डिवाइडेड बाई 1 माइनस के स्क्वायर। ऑप्शन नंबर 2 इज द करेक्ट आंसर टू द न्यूमेरिकल, आर के स्क्वायर 1 माइनस के स्क्वायर। आप बोलेंगे ये रिजल्ट कहां से आया, ये है क्या? पहले मैं वो बता दूं, ज्यादा से ज्यादा हाइट जो ये सरफेस ऑफ अर्थ से गेन करेगी या बॉडी, वो हाइट बराबर है आर के स्क्वायर डिवाइड बाय 1 माइनस के स्क्वायर, वायर के है बेटा, के इज द फैक्टर जो कि आपने कहा के टाइम्स एस के वेलोसिटी, इट कैन बी 1/2, 1/3, 1/4, व्हाटएवर इट इज, वो यहां पे डालते हैं हमें सीधे एच मिलता है। अब आपका एक क्वेश्चन होगा, सर अगर ये स्टैंडर्ड डायरेक्टली याद नहीं है तो क्या करें? पहले तो आप एंट्रेंस में तो याद तो डेफिनेटली आपको करना ही पड़ेगा, बट अगर आप चाहते हो कि नहीं हम देखना चाहते हैं ये कहां से है, यू कैन इवेलुएट द सेम बाय यूजिंग द कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। एंड मैं थोड़ा सा यहां पे दिखा दूं, देखिए कैसे, ये बॉडी है, आपने इसको वेलोसिटी दी के टाइम्स एस के वेलोसिटी, एंड वायर के इज लेस देन 1, इट मीन्स आप इसको एस के वेलोसिटी के बराबर भी वेलोसिटी नहीं दे रहे हो, तो इन्फिनिटी जाना तो दूर, इंटरस्टिशियल तो आप भूल ही जाओ, तो ये नीचे ही रहकर रेस्ट पे आ जाएगी, तो बेटा ग्रेविटेशनल फील्ड को क्रॉस नहीं करेगी, ज्यादा से ज्यादा हाइट जिस तक ही जाएगी। हाउ टू डिटरमाइन द मैक्सिमम हाइट, जो कि डायरेक्ट फॉर्मूला आर के स्क्वायर 1 माइनस के स्क्वायर, द ब्यूटिफुल यू कैन से रिलेशन कैन बी डिराइव्ड फ्रॉम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, टोटल मैकेनिकल एनर्जी हियर विल बी टोटल मैकेनिकल एनर्जी हियर। यहां पे इसके पास कौन कौन सी एनर्जी है? शाबाश, इट इज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एंड काइनेटिक एनर्जी। यहां पे इसके पास सिर्फ कौन है? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, क्योंकि यहां आते आते इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी यहां पे कितनी है? सरफेस ऑफ अर्थ पे माइनस जी एम ई एम डिवाइडेड बाई आर ई, ये इसके बेटा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एट द सरफेस ऑफ अर्थ। और क्या दे रहे हो? काइनेटिक एनर्जी 1/2 ऑफ एम वी स्क्वायर, वी यहां पे क्या है? के टाइम्स वी ई का स्क्वायर, ये बन गया बेटा काइनेटिक एनर्जी। बराबर होगा जब ये यहां जाएगा वहां पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के, माइनस जी एम ई एम डिवाइडेड बाई आर ई प्लस एच, ये बेटा होगी वहां पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। और जब आप इसी को सॉल्व करते हो और आपको बेटा ये ब्यूटीफुल सी रिलेशन मिलती है, विच इज मस्ट फॉर योर एंट्रेंस, आर के स्क्वायर 1 माइनस के स्क्वायर। होप कि आज की इंट्रैक्शन से आपको फायदा हुआ होगा, तो चलिए बेटा मिलते हैं आप नेक्स्ट पेपर की इंट्रैक्शन जब होगी इंशाल्लाह। थैंक्स, थैंक्स सो मच।